السلام عليكم ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون. والذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم؟ تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. يغفر لكم ذنوبكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار ومساكن طيبة في جنات عدن ذلك الفوز العظيم. وأخرى تحبونها نصر من الله وفتح قريب وبشر المؤمنين. صدق الله العظيم. حضرات، جو آیات اب تلاوت کی گئی ہیں اس کا ترجمہ میں سامنے رکھتا ہوں. سورہ صف کی چند آیات ہیں کہ جن کی تلاوت کی گئی. فرمایا یریدون لیطفئوا نور اللہ بافواہہم، یہ لوگ چاہتے ہیں کہ اللہ کے نور کو، اس نور توحید کو اپنے منہ کی پھونکوں سے گل کر دیں، اسے بجھا دیں. واللہ متم نورہ ولو کرہ الکافرون،
और अल्लाह ताला तो अपने इस नूर का, इस नूर तौहीद का इत्माम फरमा कर रहेगा, खा ये बात काफिरों को कितनी ही नागवार गुजरे। वही है अल्लाह के जिसने भेजा अपने रसूल को, अपने बंदे मुहम्मद को सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अलहुदा यानी कुरान हकीम देकर, व दीन हक और एक मुकम्मल निजाम हयात देकर, मुकम्मल दीन देकर, लियुज़हिरहु अला दीन कुल्ली के वो गालिब कर दे इस दीन को तमाम अदियान बातिला पर, वलौ करिहल मुशरिकून और खा ये बात मुशरिकों को कितनी ही नागवार गुजरे। या अय्युहल्लज़ीन आमनू हल अदुल्लुकुम अला तिजारतिन तुंजीकुम मिन अज़ाबिन अलीम, अहले ईमान क्या मैं तुम्हारी रहनुमाई करूं, क्या तुम्हारी दलालत करूं ऐसी तिजारत की तरफ, ऐसे कारोबार की तरफ जो तुम्हें अजाब अलीम से, दर्दनाक अजाब से तुम्हें बचा ले। तो मिनून बिल्लाह व रसूल ही, ईमान रखो अल्लाह पर और अल्लाह के रसूल पर, व तुजाहिदून फी सबीलिल्लाह बिअमवालिकुम व अनफुसिकुम, और जिहाद करो अल्लाह की राह में अपने मालों के साथ भी और अपनी जानों के साथ भी। ज़ालिकुम खैरुल लकुम इन कुंतुम तअलमून, यही चीज तुम्हारे लिए बेहतर है अगर तुम वाकईतन इल्म रखते हो। यग़फिर लकुम ज़ुनूबकुम व युदख़िलकुम जन्नातिन तजरी मिन तहतिहल अनहार, अल्लाह ताला तुम्हें दाखिल, तुम्हारे गुनाहों को माफ़ फरमा देगा और तुम्हें दाखिल फरमाएगा ऐसे बागात में कि जिनके दामन में नहरें रवा होंगी। व मसाकिन तय्यिबतन फी जन्नात अदन, और तुम्हें इंतहाई पाकीज़ा मस्कन अता फरमाएगा उन बागात में, उन जन्नात में के जो हमेशगी के हैं। ज़ालिकल फौज़ुल अज़ीम, और हकीकतन यही कामयाबी है, सबसे बड़ी कामयाबी। व उख़रा तुहिब्बूनहा, और एक और चीज़ जो तुम्हें बहुत महबूब है, मुराद है दुनियावी फतह, इस्लाम का दुनियावी गलबा। नस्रुम मिनल्लाहि व फतहुन करीब, अल्लाह ताला की तरफ से मदद भी आया चाहती है और फतह भी करीब है, फतह भी मुंतज़िर है। वबशिर المؤمنین, और ए नबी इसकी बशारत दे दीजिए अहले ईमान को। بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والسكت الحكيم خصوصا على أفضلهم وخاتم النبيين محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى كما ورد في سورة النور أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يَعْبُدُونَنِي لَا يُشْرِكُونَ بِي شَيْئًا وَمَنْ كَفَرَ بَعْدَ ذَلِكَ فَأُولَئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ وَقَالَ تَبَارَكَ وَتَعَالَى كَمَا وَرَدَ فِي سُورَةِ الصَّفِّ يُرِيدُونَ لِيُطْفِئُوا نُورَ اللَّهِ بِأَفْوَاهِهِمْ وَاللَّهُ مُتِمُّ نُورِهِ وَلَوْ كَرِهَ الْكَافِرُونَ إِلَى قَوْلِهِ تَعَالَى وأخرى تحبونها نصر من الله وفتح قريب وبشر المؤمنين صدق الله العظيم وعن النعمان بن بشير رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم تكون النبوة فيكم ما شاء الله أن تكون ثم يرفعه الله إذا شاء يرفعها ثم تكون خلافة على منهاج النبوة فتكون ما شاء الله أن تكون ثم يرفعها الله إذا شاء يرفعها ثم تكون ملكا عاضا فيكون ما شاء الله أن يكون ثم يرفعه الله إذا شاء يرفعه ثم يكون ملكا جبريا فيكون ما شاء الله أن يكون ثم يرفعه الله إذا شاء يرفعها
ثم تكون خلافتا على منهاج النبوه ويقول الراوي ثم سكت رسول الله صلى الله عليه وسلم رواه الامام احمد ابن حنبل رحمه الله رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقهوا قولي اللهم ربنا الهمنا رشدنا واعذنا من شرور انفسنا اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم وفقنا لما تحب وترضى اللهم وفقنا ان نجاهد في سبيلك باموالنا وانفسنا اللهم وفقنا ان نقيم نظام الخلافه على منهاج النبوه في الباكستان اولا وفي كل العالم اخرا امين يا رب العالمين معزز حاضرین اور محترم خواتین سب سے پہلے تو میں ایک ذاتی الجھن کا تذکرہ کر رہا ہوں اور وہ اس بنا پر پیدا ہوئی ہے کہ یہ جو خطبات خلافت کے عنوان سے مضامین میں آج یہاں بیان کر رہا ہوں یا جس کا آغاز آج کر رہا ہوں یہ تقریباً پچھلے 2 سالوں سے متعدد جلسہ عام میں بھی اجمالاً بیان ہوئے ہیں، 1.5-2 گھنٹے کی تقریروں میں ان مضامین کو کوشش کی ہے کہ سمیٹ کر اختصار کے ساتھ بیان کروں، پھر خاص طور پر حال ہی میں ابھی 1 مہینے کے اندر اندر 4 جگہ پر میں یہ خطبات جو ہے بیان کر چکا ہوں، یہ 4th جگہ ہے کہ جہاں اب اس کا اعادہ ہو رہا ہے۔ پہلے کراچی سے ہم نے اس کا آغاز کیا اور یہ بات ذرا قابل ذکر ہے کہ کراچی کے خالق دینہ ہال سے ہم نے آغاز کیا، نومبر کی 22 سے اور 25 تک 4 دن مسلسل وہاں پر خطبات ہوئے، جیسے کہ یہاں اب ہم شروع کر رہے ہیں 20 سے اور 23 تک۔ اور یہ خالق دینہ ہال وہ ہے کہ جہاں اس صدی میں اس کے آغاز میں جو تحریک خلافت بر عظیم پاک و ہند میں چلی تھی اس کے قائدین اور زعماء پر مقدمہ بغاوت چلا تھا، وہی خالق دینہ حال ہے جس سے کہ ہم نے اس سلسلہ خطبات خلافت کا 1 ماہ قبل آغاز کیا ہے۔ پھر یہ کہ یہی خطبات میں دہرا چکا ہوں راولپنڈی میں، سر سید ہائی اسکول کے ہال میں راولپنڈی کینٹ میں 6 سے 8 دسمبر تک، پھر 13 سے 15 دسمبر تک پچھلے ہی ہفتے یہی خطبات میں نے دیے ہیں نشتر ہال پشاور میں، اب یہ 1 مہینے کے اندر اندر یہ 4th مرتبہ میں ان مضامین کو دہرا رہا ہوں۔ اس میں 1 دو طرفہ معاملہ ہے کہ تکرار اور اعادہ جو ہے اس سے خود مقرر کی طبیعت میں بھی ایک رکاوٹ پیدا ہوتی ہے، بار بار انہی مضامین کو بیان کرنا ایک الجھن سی ہوتی ہے کہ یہ باتیں میں بیان کر چکا ہوں۔ پھر خاص طور پر اس میں ایک اضافہ ہو جاتا ہے اس الجھن میں اس پہلو سے کہ میں جانتا ہوں کہ خاص طور پر تنظیم اسلامی کے جو بہت سے رفقاء اور تحریک خلافت کے معاونین جو یہاں موجود ہیں انہوں نے یہ باتیں مجھ سے اس سے پہلے کئی مرتبہ سنی، ان کے لیے بھی یہ تکرار اور اعادے والا معاملہ ہے، اس وجہ سے مجھے کچھ الجھن کا احساس ہو رہا ہے۔ لیکن یہ کہ مجھے ایک خیال یہ بھی ہے کہ جہاں تک قرآن اور حدیث کا تعلق ہے اس میں تو تکرار اور اعادہ مطلوب ہے۔ آپ دیکھیے کہ ہم نماز پڑھتے ہیں تو جو شخص بھی 5 وقتہ نماز ادا کرتا ہے اگر وہ صرف فرائض اور واجب جو ہیں اور پھر سنت موکدہ صرف ان پر اکتفا کرتا ہے، وہ بھی 32 مرتبہ سورہ فاتحہ کی تکرار کرتا ہے ہر روز، پھر ہم تسبیحات کا اعادہ کرتے ہیں، وہی تسبیحات سجدے میں آ رہی ہیں، بار بار آ رہی ہیں، تو جہاں تک تو نصوص کا تعلق ہے، کتاب و سنت کی نصوص، ان کے ذمن میں تو مطلوب ہے، پسندیدہ ہے، مقصود ہے کہ ان کو دہرایا جائے، ان کی تکرار ہو۔ ماں ہر چہ خانہ ایم فراموش کردہ ایم اللہ حدیث دوست کے تکرار می کو نیم، تو یہ تکرار جو ہے چونکہ میرا خاص طور پر جو آج کا مضمون ہے اسی میں زیادہ جو ہے اعادے والی بات ہو رہی ہے، میں کوشش کر رہا ہوں کہ ان ساری چیزوں کو اس مرتبہ چونکہ اب اس کی ریکارڈنگ ہم کر رہے ہیں، ویڈیو کیسٹ تیار کر رہے ہیں،
तो कोशिश करूंगा कि धीमे अंदाज में और ज्यादा से ज्यादा मजामीन को उसमें बयान कर दिया जाए, ताकि फिर ये जरिया बन जाए इस दावत और इस फिक्र को बड़े पैमाने पर अंदरून मुल्क भी और बैरून मुल्क भी, जहां भी उर्दू बोलने और समझने वाले लोग मौजूद हैं, उन तक इस पैगाम को पहुंचाने का। अब मैं अल्लाह का नाम लेकर आगाज कर रहा हूं। सबसे पहले उन आयात की थोड़ी सी वजाहत की जो मैंने तिलावत की है। इनमें सबसे पहली आयत सूरह नूर की, और उस आयत का उन्वान ही है आयतुल इस्तिखलाफ, सूरह नूर की आयत नंबर 55। वअदल्लाहु अल्लज़ीना आमनु मिनकुम वअमिलुस्सालिहात। अल्लाह का वादा है ऐ मुसलमानों, तुम में से जो लोग ईमान और अमल सालेह का हक अदा कर देंगे, लयस्तखलिफन्नहुम फिल अर्द, उन्हें लाजमन खिलाफत अता करेगा जमीन में। खिलाफत का असल मफहूम क्या है, उसकी असल हकीकत क्या है, ये मेरा कल का मौजू है, उस पर मैं तफसील से उस वक्त बात करूंगा। इस वक्त सिर्फ ये नोट कीजिए कि यहां पर खिलाफत से मुराद मुसलमानों की हुकूमत है। लयस्तखलिफन्नहुम फिल अर्द, उन्हें खिलाफत अता करेगा जमीन में, हुकूमत अता करेगा जमीन में। कमस्तखलफल्लज़ीना मिन क़ब्लिहिम, जैसे के खिलाफत या हुकूमत अता की थी उनको जो इनसे पहले थे। चूंकि हमारी आज की गुफ्तगू में भी बाद में बड़ी तफसील से तस्करा आएगा, साबिका उम्मत मुस्लिमा, इस आयत के भी इन अल्फाज के हवाले से जहन में ताजा कर लीजिए। मौजूदा उम्मत मुस्लिमा उम्मत मोहम्मद है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जिससे निस्बत का हमें शरफ हासिल है। हमसे पहले एक उम्मत मुस्लिमा थी बनी इसराइल, वो भी उम्मत मुस्लिमा थी, और अब भी उसके कुछ बाकियात, उस अब मैं क्या कहूं, असल के एतबार से तो बाकियात उस सालिहात होना चाहिए था, लेकिन अपनी असल हकीकत के एतबार से जो बिलफेल है वो बाकियात उस सैयात की सूरत में है। बहरहाल वो अब भी मौजूद है, यहूद दुनिया में है, वो साबिका उम्मत मुस्लिमा जो माजूल हो गई थी, लेकिन यह कि उसका वजूद अभी बरकरार है। तो यहां इशारा किया जा रहा है कि जैसे उनको हमने हुकूमत दी थी। कुरान मजीद से जिसे अदना मुनासबत भी है उसे ला मुहाला इस मौके पर वो आयत याद आ जाएगी, या दाऊद इन्ना जालना का खलीफतन फिल अर्द, ए दाऊद हमने तुम्हें जमीन में खलीफा बनाया है, तुम्हें ताकत अता की है, गलबा अता किया है, हुकूमत दी है। साबिका उम्मत मुस्लिमा का ये जो खिलाफत राशदा का दौर है, ये अच्छी तरह समझ लीजिए, हजरत तालूत, हजरत दाऊद और हजरत सुलेमान अलैहिम सलाम, इनका ये दौर है तकरीबन 100 बरस। ये साबिका उम्मत मुस्लिमा का खिलाफत राशदा का दौर है। यहां उसका हवाला दिया, ऐ मुसलमानों तुम में से जो लोग ईमान और अमल साले का हक अदा कर देंगे उन्हें हम लाजमन खिलाफत अता करेंगे जमीन में, जैसे कि इनसे पहलों को अता की थी। दूसरी बात, एक तो दो बातें यहां नोट कर लीजिए। पहले एक तो यह कि अरबी जबान में ताकीद के का जो सबसे ज्यादा मुअस्सिर और बलीग जो उसलूब है वो यहां रिपीट किया गया है, लयस्तखलिफन्नहुम, लाजमन उन्हें खिलाफत अता करेगा। आगे भी आप देखेंगे कि यही जो है सीगा आएगा, वला युमद्दलन्नहुम वला युमक्किनन्न लहुम, ये गोया के इंतहाई ताकीद है फेले मुजारे से कबल लामे मफतूह और फिर नून मुशद्दद लाकर, इससे ज्यादा जोर देने का उसलूब जो है अरबी जबान में मौजूद। हम लाजमन बिला शक व शुबा खिलाफत अता करेंगे, उन्हें हुकूमत अता करेंगे जमीन में। दूसरी बात ये नोट कीजिए कि एक ही बात को 3 दफा अल्लाह ने दोहराया है, यह भी तकरार है एक, लेकिन कुरान मजीद की तकरार की एक अजीब शान है कि एक फूल का मजमू हो तो 100 रंग से बांधो, उसलूब बदल जाता है, अल्फाज बदल जाते हैं, कहीं कहीं मायने ही वही अल्फाज भी आते हैं, लेकिन अक्सर और बेशतर एक मजमून को जो है मुख्तलिफ उसलूबों में और मुख्तलिफ अल्फाज में बयान किया जाता है। यहां देखिए एक ही बात को 3 मरतबा दोहराया है मुख्तलिफ उसलूब में, लयस्तखलिफन्नहुम फिल अर्द, उन्हें जमीन में खिलाफत अता करेगा, वला युमक्किनन्ना लहुम दीनहुमुल लज़ी तवा लहुम, और उनके उस दीन को तमक्कुन अता करेगा, गलबा अता करेगा जो उसने उनके लिए पसंद कर लिया है।
یہاں پھر میں حوالہ دے رہا ہوں، قرآن مجید سے مناسبت رکھنے والے شخص کے ذہن میں فوراً آیت آئے گی، الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا، آج کے دن میں نے تمہارے لیے تمہارے دین کی تکمیل کر دی، تمہارے لیے اپنی نعمت کا اتمام فرما دیا، اور تمہارے لیے اب اسلام کو تا قیام قیامت دین کی حیثیت سے قبول کر لیا۔ تو یہ اللہ کا وہ مقبول دین ہے، فرمایا وہ دین جو اللہ نے ان کے لیے پسند کر لیا ہے وہ مغلوب نہیں رہے گا، غالب ہوگا، تمکن حاصل ہوگا اسے۔ تیسری مرتبہ دہرائی بات، وَلَا يُبَدِّلَنَّهُم مِّن بَعْدِ خَوْفِهِمْ أَمْنًا، ان کی جو خوف کی کیفیت اس وقت ان پر طاری ہے اس کو امن سے بدل دے گا۔ یہ آیات سورہ نور کی ہے، سن 5 کے اواخر یا سن 6 ہجری کے شروع میں نازل ہو رہی ہیں۔ اس وقت تک جو کیفیت تھی، سن 5 میں غزوہ احزاب ہوا تھا، 12,000 کا لشکر آ گیا تھا، مدینہ کو گھیرے پڑا رہا ہے، کتنے عرصے تک محاصرہ رہا ہے، اس درجے شدت کی آزمائش مسلمانوں کی ہوئی کہ قرآن مجید کے اپنے الفاظ ہیں، زلزلو زلزالا شدیدا، ہلا مارے گئے، جھجوڑ دیے گئے۔ نتیجہ یہ ہوا کہ منافقین کا نفاق ان کی زبانوں پر آ گیا، ان کا خوب سے باطن ظاہر ہو گیا۔ تو ایسی کیفیت تھی، بالکل شکل ایسی تھی کہ جیسے ایک لقودق صحرا میں ایک دیا روشن ہے اور آندھیاں چل رہی ہیں اس کو بجھانے کے لیے، یہ نقشہ تھا اس وقت تک۔ ہر وقت خوف تھا کہ ابھی حوازن کی طرف سے حملہ ہو جائے گا، ابھی جو نجد کے قبائل ہیں وہ آ کے حملہ آور ہو جائیں گے، ابھی وہ جو خیبر کے یہودی ہیں ان کی طرف سے حملہ ہو جائے گا، ابھی کہیں جنوب کی طرف سے قریش آ جائیں گے، ہر وقت کی خوف کی کیفیت۔ فرمایا ان کے خوف کی کیفیت کو امن سے بدل دے گا۔ تو دیکھیے یہ تین وعدے نہایت موقت، بات ایک ہی ہے، جب انہیں حکومت عطا ہو جائے گی تو ان کے دین کو غلبہ خلی ہو جائے گا، جب حکومت عطا ہو جائے گی تو ظاہر بات ہے خوف کی کیفیت بدل جائے گی۔ تو باتیں تینوں ایک ہی ہیں، لیکن پھر دہرا لیجئے، وعد اللہ الذین آمنوا منکم وعملوا الصالحات لیستخلفنہم فی الارض کما استخلف الذین من قبلہم وَلَيُمَكِّنَنَّ لَهُمْ دِينَهُمُ الَّذِي ارْتَضَىٰ لَهُمْ وَلَيُبَدِّلَنَّهُمْ مِنْ بَعْدِ خَوْفِهِمْ أَمْنًا۔ اس کے بعد کا ٹکڑا اس آیت مبارکہ کا بہت ہی اہم ہے، یَعْبُدُونَنِي لَا يُشْرِكُونَ بِي شَيْئًا، جب یہ کیفیت ہو جائے گی تو وہ میری بندگی کریں گے اور میرے ساتھ کسی شے کو شریک نہیں ٹھہرائیں گے۔ سوال یہ ہے کہ اس سے پہلے بھی چاہے مسلمان حالت خوف میں تھے لیکن بندگی تو اللہ ہی کی کر رہے تھے، یہ اس کے ساتھ اس کو کیوں ملحق کیا گیا کہ جب یہ ہوگا تو پھر میری ہی بندگی کریں گے، میرے ساتھ کسی کو شریک نہیں ٹھہرائیں گے۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ توحید اس وقت تک ناقص ہے جب تک کہ اللہ کا دین غالب نہ ہو جائے۔ یہ توحید، یکون الدین کلہ للہ، دین کل کا کل اللہ کے لیے ہو جائے، حاکمیت غیر اللہ کی نفی ہو جائے، اس لیے کہ در حقیقت غیر اللہ کی حاکمیت کا تصور یہی شرک ہے۔ وَمَن لَّمْ يَحْكُم بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الظَّالِمُونَ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ، جب تک کہ نظام قائم نہیں ہو جاتا، نظام خلافت، افراد ہو سکتا ہے کہ موحد ہو، عقیدہ ان کا توحید ہو، نظام تو توحید پر نہیں ہے، نظام تو کفر اور شرک پر مبنی ہے۔ لہذا در حقیقت توحید کی تکمیل ہی اس وقت ہوگی جبکہ یہ تین وعدے پورے ہو جائیں گے، اس لیے کہ پورا نظام حاکمیت خداوندی کے تحت آ جائے گا۔ یعبدوننی لا یشرکون بی شیئا، یہ مضمون بھی اصل میں مجھے تفصیل سے کل بیان کرنا ہے۔ اس کے بعد فرمایا، اس آیت مبارکہ کا اختتام ہوا ہے، ومن کفر بعد ذلک فاولئک هم الفاسقون، اور جو اس کے بعد بھی کفر کرے گا تو وہ تو نہایت ہی سرکش لوگ ہیں۔ یہاں فاسق اس معنی میں آیا ہے جس معنی میں سورہ کہف میں ابلیس کو فاسق کہا گیا ہے، کانا من الجن ففسق عن امر ربی، وہ جنات میں سے تھا، بس وہ سرکشی اس نے اختیار کی اپنے رب کے خلاف۔ تو یہ سرکشی اور بغاوت کے معنی میں کہ پھر بھی اس کے بعد بھی جو کفر کریں گے وہ تو گویا کہ انتہائی سرکش ہیں، شیطان کے گویا کے بھائی ہیں۔ اس میں بھی دو معنی ہیں، ذرا غور کیجئے گا، کفر کے دو معنی ہیں۔ ایک کو کفر اصطلاحی ہے،
اسلام کا انکار، توحید کا انکار، رسالت کا انکار، یہ کفر ہے. اور ایک کفر ہے شکر کے مقابلے میں، لئن شکرتم لازیدنکم ولئن کفرتم ان عذابی لشدید، اگر تم ناقدری کرو گے، ناشکری کرو گے، میرا عذاب، میری سزا بڑی سخت ہے، اگر میری نعمتوں کا شکر ادا کرو گے، قدردانی کرو گے، تو پھر میری طرف سے اضافہ ہوگا، بڑھوتری ہوگی. تو شکر اور کفر ایک دوسرے کے مقابلے میں آتے ہیں. جیسے کہ سورہ لقمان کے دوسرے رکوع میں فرمایا، وَلَقَدْ آتَيْنَا لُقْمَانَ الْحِكْمَةَ أَنِ اشْكُرْ لِلَّهِ وَمَنْ يَشْكُرْ فَإِنَّمَا يَشْكُرُ لِنَفْسِهِ وَمَنْ كَفَرَ فَإِنَّ اللَّهَ غَنِيٌّ حَمِيدٌ. شکر بمقت مقابلہ کفر. تو یہاں دونوں معنی ہوئے کہ جب اسلام کا غلبہ ہو جائے گا، پھر بھی جو لوگ کفر پر اڑے رہے، تو اس کا مطلب ہے کہ وہ تو شیطنت کا مجسمہ ہے. یعنی ابھی عذر ہو سکتا ہے، کوئی شخص کہے مجبوری ہے، حالات کا دباؤ ہے. اس وقت تو ظاہر بات ہے جب باطل کا غلبہ ہوتا ہے تو صرف اصحاب ہمت ہی وہ ہوں گے کہ جو دین کا دامن تھامیں گے. بڑی ہمت کی اور بڑی جرت کی ضرورت ہے. غلبہ جو ہے باطل کا ہے، وہ تو وہی لوگ ہوں گے کہ جو اس نظام کے ساتھ ٹکرانے کی ہمت رکھتے ہو. لیکن یہ کہ جب دین کا غلبہ ہو جائے، پھر بھی جو کفر پر اڑا رہے، معلوم ہوتا ہے اس میں تو سرے سے خیر کوئی ہے ہی نہیں، خیر سے خالی ہے. فَأُولَئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ. اور ایک دوسرا مفہوم میرے اور آپ کے لیے جو ہے، جو زیادہ یہاں متعلق مضمون ہے، وہ یہ ہے کہ اتنے پختہ وعدوں کے بعد بھی اگر کمر ہمت تم نہیں کستے اور اس کے لیے محنت اور مشقت کا عزم مصمم نہیں کرتے، تو نہایت ناقدرے ہو تم ہمارے وعدوں کے، کہ ہم نے وعدے کیے ہیں، ایمان اور عمل صالح کی شرطیں پوری کرو، ہم تمہیں حکومت اور خلافت عطا کریں گے، تمہارے دین کو غلبہ عطا کریں گے. وہ بات نہیں ہوگی کہ وہ دین جو بڑی شان سے نکلا تھا وطن سے پردیش میں، وہ آج غریب الغربا ہے. دین غالب ہوگا اور اللہ تعالیٰ تمہاری خوف کی حالت کو امن سے بدل دے گا. اتنے پختہ وعدے، اتنے موکد وعدے، پھر بھی ہمت نہ کرو، کمر نہ کسو، تو یہ انتہائی ناشکراپن ہے، انتہائی ناقدری ہے. وَمَنْ كَفَرَ بَعْدَ ذَلِكَ فَأُولَئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ. اس آیت کے بارے میں ایک بات اور نوٹ کر لیجئے، وعدے انتہائی مؤکد ہیں لیکن ہے مشروط، نام کے مسلمانوں سے وعدہ نہیں ہے. وَعَدَ اللَّهُ الَّذِينَ آمَنُوا مِنْكُمْ وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ، دو شرطیں پہلے ہیں، وعدہ مشروط ہے اگر ایمان اور عمل صالح کا حق ادا کرو گے. یہاں صرف انہی دو الفاظ کو ابھی نوٹ کیجئے، اس کی اصل وضاحت جو ہے چوتھے خطبے میں جا کر ہوگی کہ اصل میں وہ عمل صالح کون سا ہے کہ جس کے نتیجے میں پھر یہ انعامات ملتے ہیں اللہ تعالیٰ کی طرف سے جن کا وعدہ کیا گیا ہے. لیکن بہرحال یہ نوٹ کرنے کی بات ہے کہ وعدے غیر مشروط نہیں ہیں بلکہ مشروط ہیں ایمان اور عمل صالح کے ساتھ. اس سے پہلے کہ دوسری جو آیات ہیں میں ان کے بارے میں بھی کچھ عرض کروں، ایک پوائنٹ اور نوٹ کرتے چلیے اس آیت مبارکہ کے بارے میں، اور وہ یہ ہے کہ اس آیت کی ایک عظیم اہمیت اس پہلو سے بھی ہے کہ ہمارے ہاں کچھ لوگ ہیں، اب میں نام نہیں لینا چاہتا، جو خلفائے ثلاثہ کی خلافت کے انکاری ہیں، حضرت ابو بکر، حضرت عمر، حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ. یہ آیت در حقیقت ان کے سارے دعوی کی نفی ہے مطلق. اللہ کا اتنا پختہ وعدہ ہے پھر وہ پورا نہیں ہوا، اس کا مطلب. یہی وجہ ہے کہ شاہ ولی اللہ دہلوی رحمۃ اللہ علیہ، ان کی بڑی مارکت العرا کتاب ہے ازالت الخفاء عن خلافت الخلفاء، اور اس میں جن آیات کو انہوں نے مستدل بنایا ہے، اپنی استدلال کی بنیاد بنایا ہے، نمبر ایک آیت یہ ہے کہ آخر اس آیت کا مصداق خارج میں کوئی ہوگا کہ نہیں ہوگا، ایسے پختہ وعدے. اے مسلمانوں، تم میں سے جو لوگ ایمان اور عمل صالح کا حق ادا کریں گے، انہیں خلافت عطا کریں گے، تو پھر ان کا مصداق کون ہے؟ کیا آج تک یہ آیت جو ہے اس کا کوئی مصداق خارجی وجود میں نہیں آیا؟ تو گویا کہ اللہ تعالیٰ کا پھر یہ وعدہ جو ہے، معاذ اللہ ثم معاذ اللہ، اب تک تو جھوٹا ثابت ہوا ہے. اور اگر وہ خلافت ہے تو قرآن کہتا ہے کہ یہ انہی کو میں دوں گا جو ایمان اور عمل صالح کا حق ادا کریں گے. تو یہ گویا کہ سب سے بڑی دلیل ہے کہ ایمان اور عمل صالح کے مصداق کامل تھے ابو بکر اور عمر اور عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ اجمعین، ورنہ پھر اس آیت کی جو ہے توجیہ نہیں ہو سکتی. تو اس آیت کا، یہ چونکہ میرا اس وقت کی گفتگو کا موضوع نہیں ہے، یہ ایک ضمنی بات تھی جس کی طرف میں نے اشارہ کیا
कि ये दर हकीकत इज़ालतुल खिफा अन खिलाफतिल खुलफा, खुलफा की खिलाफत के बारे में जो शुकूक व शुबहात पैदा कर दिए गए हैं उनका इजाला, ये दर हकीकत इस किताब के टाइटल का तर्जुमा है। और उसके लिए भी ये आयत मुबारक इंतहाई अहम है। ये तो अल्लाह ताला ने चूंकि इस किताब के मतन की हिफाजत का जिम्मा लिया हुआ है, इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्रा व इन्ना लहू लहाफिज़ून, वरना तो ये लोग जो है इस आयत को खुरच देते और इसका वजूद बाकी ना रहने देते कुरान मजीद में, कि जो उस खिलाफत राशदा का इनकार करने वाले। लेकिन इसमें बेबस है, अल्लाह ताला की तरफ से हिफाजत खुसूसी मौजज़ाना हिफाजत है जिसका वादा और ऐलान किया गया है। अब आइए दूसरी आयात, ये छह आयात हैं आठवीं से लेकर और तेरहवीं तक सूरह सफ की, चूंकि उनका तर्जुमा आपके सामने आ चुका है अभी, अजीज़म डॉक्टर आरिफ रशीद सल्लल्लाहु ने बयान किया और दुरुस्त बयान किया, तो मुझे सहूलत हो गई है कि मुझे उसमें ज्यादा तफसील में जाने की जरूरत नहीं। लेकिन पहली आयत बहुत अहम है, मैं चाहता हूं कि उसके बारे में दो बातें नोट कर लीजिए। युरीदून लियुत्फिउ नूर अल्लाह बिअफवाहिम वल्लाहु मुतिम्मु नूरिही वलौ करिहल काफिरून, ये युरीदून का फाइल कौन है, किन के बारे में कहा जा रहा है कि वो चाहते हैं कि अल्लाह के नूर को अपनी मुंह की फूकों से बुझा दें। सूरह सफ, जिन हजरात का वो ज़हनी मुलाज़मत का मामला है, वो उन्हें मालूम है कि इससे पहले मुसलसल तस्करा साबिका उम्मत का आ रहा है, यहूद का। उन्होंने हजरत मूसा के साथ क्या किया, उन्होंने हजरत ईसा के साथ क्या किया, फिर वो हुजूर के साथ क्या कर रहे हैं, ये गोया के साबिका उम्मत मुस्लिमा के तीन अदवार का जिक्र इससे पहले मौजूद है। ये यहूद की तरफ इशारा है, और ये जो अल्फाज इस्तेमाल किए गए हैं कि ये अपनी मुंह की फूकों से बुझाना चाहते हैं, आप में से बहुत से हजरात को मौलाना जफर अली खां का शेर याद आ गया होगा कि नूर खुदा है कुफर की हरकत पे खंदजन, फूकों से ये चिराग बुझाया ना जाएगा, बिल्कुल इस शेर इस आयत की तर्जुमानी है। ये क्यों कहा गया, ये इस वजह से कहा गया कि कुरान मजीद के दूसरे मकामात में भी सराहत है कि इस्लाम के जो दो दुश्मन उस वक्त जजीरा नुमाए अरब में मौजूद थे, उनमें एक थे मुशरिकीन जिनके सरे खैल थे कुरैश मक्का, लेकिन वो बहादुर लोग थे, जरी लोग थे, सामने से हमला करते थे, जबकि दूसरे दुश्मन यहूद थे, ये बुजदिल थे। और इनके बारे में सूरह हश्र में आया है कि ये कभी तुम्हारे साथ खुले मैदान में मुकाबला नहीं करेंगे, इल्ला फी कुरन मुहसनतिन औ मिन वराए जुदुर, किलों के अंदर गढ़ियों के अंदर से होकर पथराव करेंगे, फसीलों के पीछे से पथराव करेंगे, खुले मैदान में आकर इन मुकाबला करने की जरूरत इनमें नहीं। उनका जिक्र हो रहा है, ये युरीदून लियुत्फिउ नूर, और ये तंज है इसमें कि दूसरे लोग तो बहरहाल अबू जहल ने अपने दीन बातिल के लिए, अपने अकायदे बातिल के लिए गर्दन कटवाई कि नहीं कटवाई, इनमें ये भी नहीं है, ये सिर्फ मुंह की फूकों से बुझाना चाहते हैं, सिवाय साजिश के इनके पास कुछ नहीं है। वल्लाहु मुतिम्मु नूरिही वलौ करिहल काफिरून, अल्लाह तो अपने नूर का इत्मीनान फरमा कर रहेगा चाहे ये काफिरों को कितना ही नापसंद हो। यही आयत आई है सूरह तौबा में भी, इतना सा मामूली सा फर्क है, युरीदून अन युत्फिउ नूरल्लाह बिअफवाहिहिम वयाबल्लाहु इल्ला युतिम्म नूरहू वलौ करिहल काफिरून, दो अल्फाज की कंस्ट्रक्शन सिर्फ बदल दी गई है, बैन ही वही अल्फाज है, और वहां भी जो भी कुरान से वाकफियत रखते हैं उन्हें मालूम है वहां भी तस्करा यहूद का है। मैं इस आयत पर इस दर्जे जोर इसलिए दे रहा हूं कि मुझे अल्लामा इकबाल का वो शेर याद आ रहा है, आग है औलाद इब्राहिम है नमरूद है, क्या किसी को फिर किसी का इम्तिहान मकसूद है, बैन ही यही कैफियत आज है यहूद की, ज़ायनिज्म जिस तरह इस्लाम के इस नूर को बुझाने की फिक्र में है, और जिस तरीके से ज़ायनिस्ट जो उनके मंसूबे हैं जिस तेजी के साथ वो रूम अमल आ रहे हैं, और दुनिया की अब सोल सुप्रीम पावर के सर पर वो मुसल्लत है, वो दर हकीकत उसी तौर से ये इस्लामिक फंडामेंटलिज्म और इस्लामी बुनियाद परस्ती का जो हवा दुनिया में खड़ा किया गया है, ये सब दर हकीकत इसी आया मुबारक के बैन सतूर में पढ़ लीजिए, युरीदून लियुत्फिउ नूर अल्लाह बिअफवाहिहिम वल्लाहु मुतिम्मु नूरिही वलौ करिहल काफिरून। इसके बाद फरमाया
هو الذي ارسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. وہی ہے اللہ جس نے بھیجا اپنے رسول کو صلی اللہ علیہ وسلم الہدا یعنی قرآن حکیم اور دین حق دے کر تاکہ غالب کرے اسے کل کے کل دین پر, پورے نظام زندگی پر یا تمام ادیان باطلہ پر. اس میں میں زیادہ اس وقت تفسیری جو ہے تفاصیل میں نہیں جا سکتا. میرا ایک کتاب چاہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا مقصد بعثت, اس میں 24 صفحے کا مضمون صرف اس ایک آیت پر ہے. جب تک حضور کے مقصد بعثت کا صحیح صحیح فہم نہیں ہوگا, واقعہ یہ ہے کہ نہ سیرت النبی سمجھ میں آتی ہے نہ قرآن سمجھ میں آ سکتا ہے. اور یہ وہ بات ہے جو میں شاہ ولی اللہ دہلوی رحمۃ اللہ علیہ کے حوالے سے کہہ رہا ہوں. انہوں نے اس آیہ مبارکہ کو پورے قرآن مجید کا عمود قرار دیا. هو الذی ارسل رسولہ بالہدی ودین الحق لیظہرہ علی الدین کلہ. اس کو سمجھیں گے تو در حقیقت قرآن جو ہے اس کے گہرے حقائق منکشف ہوں گے, اور اس کو سمجھیں گے تو سیرت النبی سمجھ میں آئے گی. اس لیے کہ ہر بڑی شخصیت کا پہلے معین ہونا چاہیے کہ اس کا مقصود کیا تھا, تبھی تو آپ احساس کریں گے نا کتنے کامیاب ہوئے کتنے ناکام ہوئے, اور اس ہدف کو انہوں نے کس طور سے حاصل کیا, وہاں تک رسائی کیسے کیے. اگر یہی معین نہیں کہ ہدف کیا تھا تو اب آپ کس کے حوالے سے, آپ کا فریم آف ریفرنس کیا ہوگا, اسسمنٹ کریں گے تو کس کے حوالے سے کریں گے. تو واقعہ یہ ہے کہ یہ آیت مبارکہ بہت اہم ہے. 24 صفحے کا میرا مضمون ہے, اللہ کا شکر ادا کر رہا ہوں. میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس آیت کے مفہوم کے بارے میں جو مختلف قسم کے وسوسے پیدا کر دیے گئے ہیں, اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے ان سب کا ازالہ اس 24 صفحے کے مضمون میں ہے. لیکن نوٹ کر لیجئے, اور اس پر ابھی ہمیں مزید گفتگو کرنی ہے آگے چل کر, کہ حضور کا مقصد بعثت صرف تبلیغ نہیں, غلبہ دین حق ہے. زمین و آسمان کا فرق ہو جائے گا. صرف تبلیغ ہوتی تو شاید حضور کبھی تلوار ہاتھ میں نہ لیتے, لیکن غلبہ دین حق تھا, تلوار ہاتھ میں لیے بغیر چارہ نہیں تھا. اسی سے در حقیقت ساری بات کھلتی ہے. تبلیغ تو بدھ مت کے بھکشو بھی کرتے رہتے ہیں, تبلیغ جو ہے وہ تو جس سطح پر بھی آپ کرتے رہے ہیں اس میں کسی تصادم کی ضرورت نہیں ہوتی. آخر یہ عیسائی مبشرین جو ہے تبلیغ پر تبلیغ نہ معلوم کہاں سے کہاں تک پہنچے ہیں, ٹمبکٹو میں پہنچے ہیں اور امیزون کے تاش میں پہنچے ہیں, کانگو کے تاش میں پہنچے ہیں اور پاکستان کے جیکب آباد میں پہنچے ہیں. تو تبلیغ کے کچھ اور تقاضے ہیں اور دین کو غالب کرنے کے کچھ اور تقاضے ہیں. اور جب تک مقصد بعثت محمدی واضح نہ ہو صلی اللہ علیہ وسلم, تو واقعہ یہ ہے کہ سیرت النبی کا فہم حاصل نہیں ہو سکتا. بہرحال حضور کا مقصد بعثت غلبہ دین حق, چاہے یہ مشرکوں کو کتنا ہی ناگوار ہو. اور یہاں مشرک پھر نوٹ کر لیجئے مراد کون ہے, جو بھی دین حق کے غلبے کی بجائے کوئی اور نظام آپ نے سامنے رکھتے ہیں. اس پر بھی تفصیل سے گفتگو کل ہوگی انشاءاللہ. شرک کا تصور جو ہے در حقیقت ہم نے شرک کو صرف بعض عقائد سے منسلک کر دیا ہے, ورنہ یہ کہ زندہ قوت تھی زمانے میں یہ توحید کبھی اور اب کیا ہے, فقط ایک مسئلہ ہے علم کلام. توحید کو علم کلام کا مسئلہ بنا کر رکھ دیا ہے. بہرحال آگے چل کر بات ہوئی, اللہ کا دین تو غالب ہوگا, محمد الرسول اللہ کی بعثت اسی لیے ہوئی ہے, لیکن ظاہر بات ہے کہ اس کے لیے سرفروشی جاں فشانی جہاد اور قتال کے مراحل سے اے مسلمانوں تمہیں گزرنا ہوگا. یا ایھا الذین آمنوا هل ادلکم علی تجارۃ تنجیکم من عذاب الیم. اہل ایمان, کیا میں تمہاری رہنمائی کروں اس راستے کی طرف, اس کاروبار کی طرف, اس تجارت کی طرف جو دردناک عذاب سے نجات دلا دے. تؤمنون باللہ ورسول, ایمان پختہ رکھو اللہ پر اور اس کے رسول پر. وتجاہدون فی سبیل اللہ باموالکم وانفسکم, اور جہاد کرو اللہ کی راہ میں اپنی جانوں اور مالوں کے ساتھ. ذالکم خیر لکم ان کنتم تعلمون, یہی تمہارے حق میں بہتر ہے اگر تم صحیح علم, علم حقیقی رکھتے ہو. یہاں پھر میں تھوڑا سا پاؤز کر رہا ہوں, ایک بات کی توجہ کیجئے. اس آیت میں دو شرطیں آئی تھیں خلافت کے نظام کے قیام کے لیے, وعدے مشروط تھے ایمان اور عمل صالح سے. یہاں دو شرطیں آئیں, ایمان اور جہاد. ابھی صرف ان کو نوٹ کرتے جائیے, ان پر تفصیلی گفتگو چوتھے خطبے میں ہوگی. وہ ایمان, وہ عمل صالح اور وہ جہاد کون سا ہے جس سے کہ پھر یہ وعدے پورے ہو سکیں گے, اس لیے کہ ہمارے ذہنوں میں ان کے بھی تصورات جو بڑے محدود. عمل صالح کا مفہوم بہت محدود ہو چکا ہے, جہاد کا مفہوم تو محدود ہی نہیں,
मस्ख हो चुका है, लिमिटेड ही नहीं परवर्टेड है। इसलिए मैं उस पर गुफ्तगू करूंगा कि असल में जिस जिहाद और जिस अमल सालेह के नतीजे में ये वादे पूरे होंगे वो उनकी हकीकत क्या है, लेकिन वो मेरे इन खुतबात में से आखिरी खुतबे का मौजू है। अब नोट करने की बात यह है कि अगर ये दो शर्तें पूरी हो जाए तो यहां भी दो वादे आए, वहां तीन थे यहां दो हैं, लेकिन वहां तीनों दुनिया से मुताल्लिक थे। दुनिया में मुसलमानों तुम्हें खिलाफत अता करेंगे, दुनिया में तुम्हारा दीन गालिब हो जाएगा, दुनिया में तुम्हारी खौफ की कैफियत अमन से बदल जाएगी, जिन तीनों का ताल्लुक दुनिया से। यहां सूरह सफ़ में पहले आखिरत का नतीजा बयान किया, यग़फिर लकुम ज़ुनूबकुम व युदख़िलकुम जन्नातिन तजरी मिन तहतिहा अल-अनहार व मसाकिन तय्यिबतन फी जन्नात अदनिन ज़ालिकल फौज़ुल अज़ीम। तुम्हारे गुनाह बख्श देगा, खताओं से दरगुजर फरमाएगा, तुम्हें जन्नतों में दाखिल करेगा, तुम्हें निहायत पाकीजा मस्कन अता करेगा हमेशगी के बागात में। और नोट कर लो, यही बड़ी कामयाबी है। यहां दो वादे आए, एक दुनिया से एक आखिरत से मुताल्लिक, और साथ ही जिसको हम कहते हैं वैल्यू स्ट्रक्चर, अकदार को सही कर दिया गया। असल कामयाबी दुनिया की नहीं है, असल कामयाबी आखिरत की। ज़ालिकल फौज़ुल अज़ीम, इसीलिए इसके कंट्रास्ट में फरमाया हुआ उखरा तो हिब्बू नहा, एक और शेर जो तुम्हें पसंद है। इमाम राज़ी रहमतुल्लाह अलैह ने, ऊपर भी आ जाइए कोई बात नहीं, ये सब जगह अपनी है। इमाम राज़ी ने सराहत के साथ लिखा है कि यहां दर हकीकत मजम्मत की गई है कि ये तुम्हारी इंसानी सरिश्त है, तबे बशरी है, जिसकी वजह से तुम दुनिया की फतह वगैरह को अहमियत देते हो। अल्लाह की निगाहों में इसकी कोई अहमियत नहीं, इसकी अहमियत हो तो आने वाहिद में अल्लाह फतह दे दे। अल्लाह की निगाहों में तो तुम्हारी आजमाइश है, इम्तिहान है कि कौन उस आजमाइश में साबित कदम निकला। आपको मालूम है कि हजरत हमजा रजी अल्लाह तआला अन्हु, वो तो फतेह मक्का का मंजर देखे बगैर दुनिया से रुख्सत हो गए, तो क्या वो नाकाम गए दुनिया से? माज अल्लाह सुम्मा माज अल्लाह। हजरत सुमैया, हजरत यासिर रजी अल्लाह तआला अन्हुमा तो शहीद हो गए मक्के ही में। मदीने का दारुल अमन भी देखना मयसर नहीं हुआ, कुजा ये कि फतेह मक्का का मंजर देखना नसीब होता, लेकिन क्या वो नाकाम गए? माज अल्लाह। असल कामयाबी तो है साबित कदमी, जमे रहना, डटे रहना, ईमान और अमल साले का हक अदा करते हुए, जिहाद का हक अदा करते हुए जान जाने आफरी के सुपुर्द कर देना। ज़ालिकल फौज़ुल अज़ीम, अब एक तरह के मजम्मत के अंदाज में फरमाया, वह उखरा तुहिब्बूनहा, एक और शे जो तुम्हें पसंद है, ये तुम्हारी तबे बशरी है जिसकी वजह से तुम उससे पसंद करते हो। मैंने हवाला दे दिया, वरना यह बात आसानी से काबिल कबूल न हो शायद, कि यहां मजम्मत का अंदाज है। इमाम राज़ी की तफ़सीर पढ़ लीजिए, इसलिए कि असलूब पर वाकया यह है कि बहरहाल उनका जो भी मकाम है, मंतकी बहसों में तो कहीं कहीं वो उलझ जाते हैं, लेकिन ये कि अरबी जबान और उसके तकाजे और उनके असालीब का जो उसके तकाजे हैं खूब वादे करते हैं। अब ये दुनिया से मुताल्लिक वादे आए, व उखरा तुहिब्बूनहा नसरुम मिन अल्लाह व फतहुन करीब, अल्लाह की तरफ से मदद आया चाहती है और फतह तुम्हारे कदम चूमा चाहती है। व बशरिल मोमिनीन, और ए नबी हमारे मोमिन बंदों को बशारत दे दीजिए, तुम्हारी सख्त आजमाइश का दौर अब खत्म हुआ चाहता है, तुमने साबित कर दिया कि तुम ईमान और आमाल साले का हक अदा कर चुके हो, तुमने साबित कर दिया कि तुमने ईमान और जिहाद के तकाजे पूरे कर दिए। वाकया यह है कि ग़ज़वा अहज़ाब अभी हाल ही में मुंतखब निसाब का जो दर्स मैं दे रहा हूं, दोबारा से बारह अब शायद जिंदगी में आखिरी मरतबा, उसमें अभी हम सूरह अहज़ाब के दूसरे और तीसरे रुकू के दर्स से फारिग हुए, ग़ज़वा अहज़ाब का बयान मुफस्सल मैंने किया। शदीद तरीन आजमाइश, हुनालिक इब्तुलिया अल मोमिनून व ज़ुलज़िलू ज़िलज़ालन शदीदा, अहले ईमान इंतहाई सख्त आजमाइश में मुब्तला कर दिए गए और हिला दिए गए, झंझोर डाले गए। तो मालूम हुआ कि अब उसके बाद तुम साबित कदम हो गए, तुम पास हो गए, कामयाब हो गए, लिहाजा अब मदद आया चाहती, जैसे कि सूरह बकरा में फरमाया, अम हसिबतुम अन तदखुलुल जन्नत वलम्मा यातकुम मसलुल लज़ीना खलौ मिन क़ब्लिकुम मस्सतहुमुज़ ज़र्रा
ووسطهم الباساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معهم متى نصر الله الا ان نصر الله قريب. جب اللہ تعالیٰ کی طرف سے آزمائش کی سختی انتہا کو پہنچ جائے اور اہل ایمان ثابت قدم اپنا ثبوت دے دیں, ثبوت استقلال کا اور ثابت قدمی کا, پھر اللہ کی مدد آتی ہے. بعین ہی اسی قاعدے کے تحت یہاں فرمایا, اے نبی اب ہمارے مومن بندوں کو بشارت دے دی. یہ تو ان آیات مبارکہ کا ایک سرسری مفہوم ہے. یہ بھی واقعہ یہ ہے کہ ان کا درس اس وقت دینا مقصود نہیں تھا. اب آئیے کہ ہم جائزہ لیں تاریخی اعتبار سے کہ یہ جو وعدہ استخلاف سورہ نور کی اس آیت میں آیا, آیت نمبر 55 میں, اور نصر من اللہ و فتح قریب, وعدہ نصرت و فتح جو سورہ صف میں وارد ہوا. اب ہسٹوریکلی دیکھیے کہ یہ کتنی جلدی پورا ہوا ہے. یہ آیات جو ہیں سن 5 ہجری کے اواخر یا سن 6 کے اوائل میں نازل ہوئی. اب ذرا جلدی سے نوٹ کر لیجئے ہسٹوریکل فیکٹس. سن 6 کے ذی قعدہ میں صلح حدیبیہ ہو گئی اور قرآن کا اعلان ہو گیا, انا فتحنا لك فتحا مبینا. اس مرحلے پر تھوڑی سی ڈائیگریشن کی اجازت چاہتا ہوں. یہ فتح مبین کیوں کہا؟ کاش کہ ہماری آنکھیں کھل جائیں آج یہودیوں کو جو فتح مبین حاصل ہو رہی پوری عرب قوم کے مقابلے میں. 1919 کا اعلان بالفور, 1948 میں اسرائیل کا قیام اور پہلی عرب اسرائیل جنگ جس میں کہ انہوں نے یروشلم پر بھی قبضہ کر لیا, 1967 کی جنگ بے پناہ جو ہے شکست کا معاملہ جو ہوا عربوں کے ساتھ, مصر بھی شام بھی اردن بھی نہایت ذلت آمیز شکست. لیکن ان سب سے بڑی فتح جو انہیں حاصل ہوئی ہے, دیکھیے قرآن مجید نے فتح مکہ کا اس اہتمام سے ذکر نہیں کیا. ہمارے معیار کے مطابق تو وہ بہت بڑی فتح تھی, قرآن میں ذکر ہی نہیں. قرآن مجید کہہ رہا ہے صلح حدیبیہ کو, انا فتحنا لک فتحا مبینا. غور کیجئے, میں اسی کی مثال دے رہا ہوں. نہ سن 48 کی فتح یہود کے لیے اتنی بڑی فتح ہے, نہ سن 67 کی فتح اتنی بڑی فتح ہے, جتنی بڑی فتح یہ ہے کہ آج تمام عرب ممالک اسے تسلیم کرنے پر مجبور ہو گئے. یہ ہے سب سے بڑی فتح. اور توہین و تذلیل کا یہ عالم ہے کہ سب کو بلا کر بٹھایا ہے ایک ٹیبل پر جس پر آج تک وہ تیار نہیں ہوئے تھے, ایک میز پر بیٹھنے کے لیے تیار نہیں تھے. اس لیے کہ اسرائیل کو تسلیم کرنے کے لیے تیار نہیں, سوائے مصر نے اس کا حکا پانی بند کر دیا تھا, باقی کوئی ماننے کو تیار نہیں تھا. لیکن اب جب منوایا ہے تو کیسے منوایا ہے؟ میڈرڈ میں بلا کے بٹھایا ہے, یہاں آ کر بیٹھو. اور میڈرڈ کس جگہ کا نام ہے؟ اسپین. رولے اب دل کھول کر اے دیدائے خون آبا باب, وہ نظر آتا ہے تہذیب حجازی کا مزار. اے عربو یہاں آ کر بیٹھو جہاں تم نے 800 برس تک حکومت کی تھی اور جہاں سے تمہارا بچہ بچہ ختم کیا گیا تھا. حالانکہ اس سے پہلے پوری دنیا کی تاریخ میں میڈرڈ میں کوئی بین الاقوامی کانفرنس نہیں ہوئی. اور سوائے اس پہلی جو تھی نیگوسیشنز کے لیے جو اوپننگ سیشن تھا, اس کے سوا اس کے بعد بھی پھر وہاں نہیں ہوا. یہ تو جو دنیا کے حالات کا کوئی مطالعہ کرتے ہیں انہیں معلوم ہے نا کہ 1992 ایک سال پہلے نیوز ویک کے کور سٹوری تھی, 1992 از دی ایئر آف اسپین. کیوں؟ 1492 واز دی ایئر آف فال آف گرینڈا. سقوط غرناطہ کا سن ہے 1492, جس کے بعد کے بچہ بچہ وہاں سے ختم کیا گیا, یا تو قتل کیے گئے یا زندہ آگ میں جلائے گئے یا بھیڑوں بکریوں کی طرح سمندری جہازوں میں ڈمپ کر کے اور لوڈ کر کے اور شمالی افریقہ کے ساحل پر جا کر اتار دیے گئے. آؤ اور یہاں بیٹھو, اپنے قبرستان میں آ کر بیٹھو اور اسرائیل کے سامنے بیٹھ کر صلح کی گفتگو کا آغاز کرو. بہرحال اس پر گفتگو شاید بعد میں تھوڑی سی ہو, لیکن نوٹ کر لیجئے اس وقت ہم چل رہے تھے کہ صلح حدیبیہ سن 6 ہی میں ہو گئی, انا فتحنا لک فتحا مبینا. سن 7 میں خیبر فتح ہو گیا, مسلمانوں کی تنگ دستی ختم ہو گئی, خیبر کی دولت غنائم
سن 8 میں مکہ فتح ہو گیا، سن 9 میں پورے جزیرہ نما عرب سے اعلان کر دیا گیا برات من اللہ و رسول للذین عاہدت من المشرکین، آج کے بعد مشرکین سے کوئی معاہدہ نہیں. 1 سال کے اندر اندر جزیرہ نما عرب سے کفر اور شرک کا خاتمہ. ابھی حال ہی میں نے درس دیا ہے جس کے لیے عنوان یہ ہے سورہ توبہ کے پہلے رکوع کے لیے موپنگ اپ آپریشن. جب کہیں فتح حاصل ہو جاتی ہے تو آخری کہیں پاکٹس آف ریزسٹنس رہ جائیں تو فتح تو ہو گئی ہے لیکن ان سب کی بھی صفائی کر دی جائے. وہ صفائی ہے جو سن 9 میں ہوئی ہے، سن 9 کے اختتام تک آ کر یا 10 تک کہہ لیجئے، جا الحق وزحق الباطل ان الباطل کان زہوقا، جزیرہ نما عرب پر اللہ کا دین غالب، نظام خلافت قائم. اور حضور کے انتقال کے بعد 24 برس کے اندر اندر یہی خلفائے ثلاثہ جمع کر لیجئے، 2.25 برس حضرت ابو بکر کے، 10 برس حضرت عمر کے، 12 برس حضرت عثمان کے، 24 سال پوری. ابھی چوتھائی جو ہے صدی نہیں ہوئی کہ فرام آکسس ٹو اٹلانٹک، نیئرلی اٹلانٹک، یمن سے لے کر کوکیشین ماؤنٹینز تک اور دریائے جیہو سے لے کر اور بحر اوقیانوس تک وہ نظام خلافت جو ہے غالب ہو گیا، قائم. یعنی ان آیات کے نزول کے بعد یہ سن 5 اگر ہے تو 6 شامل کیجئے 24، وہ 30 برس کے اندر اندر کتنے بڑے رقبے کے اوپر وہ 3 کیفیتیں پوری ہو گئیں. لَيَسْتَخْلِفَنَّهُمْ فِي الْأَرْضِ وَلَيُمَكِّنَنَّ لَهُمْ دِينَهُمُ الَّذِي ارْتَضَىٰ لَهُمْ وَلَيُبَدِّلَنَّهُمْ مِنْ بَعْدِ خَوْفِهِمْ أَمْنًا. within 30 years from Yemen to Caucasia, from Oxus to Atlantic. یہ ہے اس وعدہ استخلاف اور وعدہ نصرت و فتح کی تکمیل اولا، پہلی مرتبہ تکمیل ہو گئی. البتہ اس کے بعد کیا ہوا، اس وقت سے لے کے اب تک ہم کہاں ہیں، کن کن وادیوں میں سے گزرے ہیں، کون سی وادی میں ہے، کون سی منزل میں ہے عشق بلا خیز کا قافلہ سخت جان. اب یہ سمجھیے کہ یہ 1331 برس کی داستان ہے. آپ سوچیں گے میں نے کیسے کیلکولیٹ کیا. یہ حضور کا انتقال سن 632 میں. اصل میں ہم لوگ باقی سیرت وغیرہ کی جب بات کرتے ہیں تو ہجری سن استعمال کرتے ہیں. ہمارے ذہن کا سارا فریم ورک بنا ہوا ہے وہ جو کیلنڈر ہے، کرسچین کیلنڈر ہے، تو اس سے پھر وہ ایک گھپلا ہے ذہنوں میں. اس لیے میں نے اس کو ذرا، میں چاہتا ہوں کہ آپ اپنے ذہن میں نقشہ بنا لیں. 632 میں انتقال، 30 برس خلافت راشدہ کے، 662، 1993 میں سے نکال دیجئے، 1331 برس کی داستان مجھے آپ کو سنا لیے. یہ داستان اگر انسان اپنی کوشش سے نہایت مختصر بھی کرے تو وہ تو 4 دن اسی میں لگنے چاہیے. لیکن یہ عظمت کلام نبوی ہے صلی اللہ علیہ وسلم. واقعہ یہ ہے بعض احادیث کے حوالے سے انسان محسوس کرتا ہے کہ جیسے علوم اور معارف کے پورے پورے خزانے ہیں کہ جن کے لیے وہ چند الفاظ کلید کی حیثیت رکھتے ہیں جو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمائے. اور بہت حسرت کا مجھے تو احساس ہوتا ہے ان لوگوں کے بارے میں جو حدیث نبوی کی اہمیت سے واقف نہیں، استغنا کی شان برت رہے ہیں. ہمارے اس دور میں 2 فتنوں کی وجہ سے حدیث سے بہت بعد پیدا ہو گیا ہے جدید تعلیم یافتہ لوگوں کو. ایک فتنہ قادیانیت تھا، اس کے اثرات بہت پھیلے ہیں. قادیانی کب ہوں گے، اس فتنے کے اثرات بہت دور تک پہنچے. اور دوسرا فتنہ انکار حدیث، انکار سنت، وہ تو بہت ہی وسیع ہے. شاید ہی کوئی پڑھا لکھا مسلمان اس فتنے کے اثرات سے بالکل محفوظ ہو. اس لیے کہ اس کا آغاز تو سر سید احمد خاں مرحوم سے ہوا ہے اور پھر ان کی ذریت معنوی جو ہے نامعلوم کہاں کہاں تک پھیلی ہے. جدید تعلیم یافتہ انسان جو ہے ملنا مشکل ہو جائے گا جو اس فتنے کے اثرات سے بالکل محفوظ ہو. نتیجہ یہ ہے کہ مسلمانوں کی حدیث نبوی کی طرف جو ہے توجہ نہیں ہے. اس لیے میں نے یہ چند الفاظ اپنی اس حسرت کے اظہار کے لیے اس وقت عرض کیے ہیں. میں اب آپ کو وہ حدیث سنا رہا ہوں جس کا متن میں پہلے شروع میں آپ کو سنا چکا ہوں.
हुजूर ने अपने जमाने से लेकर कयामत तक 5 अदवार जिक्र कर दिए, हमारी पूरी तारीख उसमें है। मुस्नद अहमद इब्ने हंबल की रिवायत है रहमहुल्लाह, और रावी है हजरत नुमान इब्ने बशीर रजी अल्लाह तआला। तकूनु नबुव्वतु फीकुम माशाअल्लाह अन तकून, मुसलमानों तुम्हारे माबैन नबुव्वत रहेगी जब तक अल्लाह चाहे कि रहे, यानी मैं बनफ्से नफीस मौजूद रहूंगा तुम्हारे माबैन जब तक अल्लाह चाहेगा। इसके बाद इन्ना का मैयतुन व इन्नहुम लमैयतून, ए नबी आपको भी मौत आएगी और उनको भी आएगी, इंतकाल तो होना। फरमाया सुम्मा यरफा अल्लाह इज़ा शा यरफा, फिर अल्लाह जब चाहेगा इस नबुव्वत को उठा लेगा, यानी मेरा इंतकाल हो जाएगा, विसाल हो जाएगा। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व फिदा हो आबाउना व उम्महातुना, फिर दूसरा दौर आपने फरमाया सुम्मा तकूनु खिलाफतन अला मिनहाजिन नबुव्वत, फिर दौर होगा खिलाफत का जो नबुव्वत के नक्शे कदम पर होगी। ये अल्फाज बड़े अहम है। आम तौर पर हमारे यहां जो लफ्ज ज्यादा मारूफ है और बोल चाल में ज्यादा आता है वो खिलाफत राशिदा आता है। इसे अच्छी तरह नोट कर लीजिए, ये इस्तिलाह हदीस में नहीं आई है। खुलफाए राशिदीन का लफ्ज आया है, अलैकुम बिसुन्नती व सुन्नतिल खुलफाए राशिदीन अल महदीयीन, ए मुसलमानों तुम पर लाजिम है कि मेरी सुन्नत का इत्तेबा करो और मेरे खुलफाए राशिदीन अल महदीयीन की सुन्नत का इत्तेबा करो, लाजिम है तुम पर। लेकिन खिलाफत के साथ जो सिफत आई है वो यहां नोट कीजिए, ये आम नहीं है, इसको अब हम आम कर रहे हैं अपनी मतबूआत के जरिए से। खिलाफत अला मिनहाज नबुव्वा, मिनहाज मनहज रास्ता तरीका, बैन ही नबुव्वत के नक्शे कदम पर खिलाफत। ये बैन ही का लफ्ज इस कदर जोर देकर मैंने क्यों अदा किया है इसको समझ लीजिए। खिलाफत राशिदा में वो निजाम जो मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बनफ्से नफीस कायम किया, बैन ही बतमाम ही बकमाल ही जू का तू कायम रहा है। इसमें मैं एक मिसाल आपको दे देता हूं कि जब हजरत अबू बकर रजी अल्लाह तआला अन्हु के अहद खिलाफत में मानईन ज़कात का फितना उठा, हजरत उमर जैसे शख्स ने भी रजी अल्लाह तआला अन्हु मसलहत का, मसलहत अंदेशी का मशवरा दिया कि हालात को देखिए, 2 महाज पहले खुले हुए हैं, आपने जैश उसामा भी भेज दिया इसलिए कि हुजूर ने तैयार किया था। हजरत अबू बकर ने फरमाया कैसे मुमकिन है जो जैश और जिसका आलम दिया हो हुजूर ने अपने दस्ते मुबारक से, मैं उसे रोक दूं। फिर जो झूठी नबुवतों के दावेदार खड़े हो गए उनसे तो हमें लड़ना ही है, हर सूरत लड़ना है, उनका कुफर तो बिल्कुल वाज़ह है, अज़र मिन शम से। तो 2 महाज खुले हुए, मुसलमानों के दिल जख्मी है, मोराल जो है पस्त है हुजूर के इंतकाल की वजह से। अब तीसरा महाज ना खोलिए, रियायत कीजिए, इन्होंने इस्लाम का इनकार नहीं किया, किसी झूठी नबुवत का इकरार नहीं किया, नमाज को भी मान रहे हैं, ज़कात में भी ये नहीं कह रहे कि ज़कात नहीं देंगे, सिर्फ ये कह रहे हैं कि हम हुकूमत को नहीं देंगे, अपने तौर पर देंगे, खर्च करेंगे। तो जरा लीनियंसी बरतिए, मसलहत को देखिए, तीसरा महाज ना खोलिए। इस पर जो हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु का रिएक्शन था, एक तो डांट पिलाई हजरत उमर को, और ये मकाम है अबू बकर का कि उमर को डांट पिला सकते थे, सिर्फ वही पिला सकते थे सहाबा में, और किसी का ये मकाम नहीं। ए उमर तुम जाहिलियत में तो बड़े सख्त थे, क्या हो गया तुम्हें, इस्लाम में इतने नरम हो गए, इतनी कमजोरी का मुजाहरा कर रहे हो। दूसरी बात फरमाई, और यह है असल जिसके लिए मैं अर्ज कर रहा हूं, अयुमद्दनुद्दीन वाना हय्युन, क्या दीन में तरमीम की जाएगी जबकि मैं अभी जिंदा हूं, मेरे जीते जी दीन में तरमीम नहीं हो सकती। किस हद तक कहा है कि खुदा की कसम हुजूर के जमाने में अगर ये जकात के ऊंटों के साथ उनको बांधने की रस्सियां भी देते थे, अगर ये कहेंगे कि ऊंट ले जाओ रस्सी नहीं देंगे, तब भी मैं जंग करूंगा। और इस दौर का भी एक हवाला दे दूं आपको, मालूम होगा अब तो खैर कम्युनिज्म जो है मालूम होता है कि इट्स अ थिंग ऑफ द पास्ट, लेकिन जरा कुछ साल पहले के जहन में चले जाइए, अभी तो बड़ा गलगला था। रूसियों पर इल्जाम था चाइनीज का रिविजनिज्म, इन्होंने अपने नजरिए में तरमीम कर लिए,
या मार्क्सिज्म के ऊपर कायम नहीं रहे हैं, यह तो रशियन नेशनलिज्म का लिबादा ओढ़ लिया है। मगरिब के साथ पीसफुल को एग्जिस्टेंस कैसे मुमकिन है? तो यह रिविजनिज्म होता है किसी भी आइडियोलॉजिकल रेवोल्यूशन के बाद, जो नर्व्स टेस्ट होते हैं वो इसमें है। जरा सी तरमीम होगी, आपने एक दर्जे की तरमीम की, कुछ दिनों के बाद दो दर्जे, फिर तीन दर्जे, वो तो फिर कहीं से कहीं जो है खिश्त अव्वल चूने हद मेमार कच था सुरैया भी रबत दीर का दीवार कच। तो हजरत अबू बकर की आप देखिए फसाहत और बलागत की भी इंतहा है, इससे ज्यादा ताकीद का कोई उसलूब हो नहीं सकता था कि अगर सिर्फ रस्सी देने से इनकार करेंगे। अब आप बताइए कहां ऊंट की कीमत, कहां उस रस्सी की कीमत। इतनी तरमीम भी मुझे गवारा नहीं है, और खुदा की कसम अगर कोई और मेरे साथ नहीं चाहेगा मैं तले तनहा जाऊंगा और जंग करूंगा। अबू बकर सिद्दीक को यूं ही नहीं कह दिया है उम्मत ने, अफजल उल बशर बाद अल अंबिया बितहकीक, ये उनका मकाम है, मर्तबा है। रकीकुल कल्ब इंसान, नहीफुल जुस्सा इंसान, लेकिन अजीमत इस्तकलाल इसका कोहे हिमालय था अंदर। बहरहाल मैंने ये वजाहत की किस लिए कि खिलाफत अला मिनहाजिन, जो का तू खिलाफत का निजाम है कि जो कायम रहा, जिसे हम उर्फ आम में खिलाफत राशिदा कहते हैं, हदीस की इस्तिलाह में खिलाफा अला मिनहाजिन नबुव्वा, ये निजाम दूसरा था। हुजूर ने फरमाया ये भी रहेगा जब तक अल्लाह चाहेगा, फिर ये भी खत्म हो जाएगा, सुम्मा यरफाउ अल्लाह इज़ा शा यरफा, फिर उसे भी अल्लाह उठा लेगा। एक नुक्ता यहां और बयान करता चलूं, हुजूर का दौर दौरे खिलाफत था या नहीं, सिर्फ इस वक्त मेरी बात कहीं नोट करके दिमाग के गोशे में रख लीजिए, तफसील से बहस कल होगी। वो भी खिलाफत थी। दाऊद खलीफा थे कि नहीं, या दाऊद ओ इन्ना जालना का खलीफतन फिल अर्द, दर हकीकत वो भी खिलाफत है, लेकिन उस खिलाफत को अब यूं समझिए कि हमेशा हमेशा के लिए एक मॉडल की हैसियत हासिल हो गई। लकद कान लकुम फी रसूलिल्लाह उस्वतुन हसना, अब बाकी जो भी निजाम होंगे वो उसके हवाले से एसेस किए जाएंगे। तो बैन ही उसके मुताबिक जो निजाम खिलाफत है वो है 30 बरस का, जिसको हम उर्फ आम में खिलाफत राशिदा और हदीस की इस्तिलाह में असलन खिलाफत अला मिनहाजिन नबुव्वा कहेंगे। उसके बाद आया तीसरा दौर। हुजूर के अल्फाज क्या है, सुम्मा तकून मुल्कन आज़्ज़म, फिर एक दौर आएगा मुलुकियत का, और उसका वस्फ होगा काट खाने वाली मुलुकियत। अव्वा यउज़्ज़ु यौमा यउज़्ज़ु ज़ालिमु अला यदैहि, क़यामत के दिन जो है ज़ालिम और काफिर जो है अपनी मायूसी में हसरत के साथ अपने हाथों को काट रहे होंगे, हाय हमारी शामत, हम किस रास्ते पर चलते रहे कि आज इस अंजाम से दो चार होना पड़ा। तो या उस काटना, दांतों से काटना। कटखनी मुलुकियत का दौर आएगा, फतकून माशा अल्लाह वन तकून, फिर वो भी रहेगी जब तक कि अल्लाह चाहेगा कि रहे, सुम्मा यरफा अल्लाह इज़ा शा यरफा, फिर अल्लाह ताला जब चाहेगा उसे भी उठा लेगा। इससे मुराद क्या है? खिलाफत राशिदा या खिलाफत अला मिनहाज नबुव्वा के बाद जिस निजाम को उर्फ आम में खिलाफत कहा जाता है, हदीस नबी ने उसे मुलुकियत से ताबीर किया। खिलाफत तो एक मानी में हम इसको कह सकते हैं, यह भी मैं कल इस नुक्ते पे मजीद गुफ्तगू करूंगा जब खिलाफत की हकीकत उसके शराइत बयान करूंगा, इसलिए कि किताब और सुन्नत की टोटल बालादस्ती वहां मौजूद थी। खिलाफत बनू उमैया में भी थी, खिलाफत बनू अब्बास में भी थी, खिलाफत उस्मानिया में भी रही है, लेकिन यह है कि वो निजाम जो है दौलत की तकसीम का निजाम बदल गया, और यह दर हकीकत मुलुकियत यूं समझिए कि दौरे बनू उमैया जो है 90 बरस है उसके, यह ट्रांजिशन का एक पीरियड है, उबूरी दौर है। खिलाफत अला मिनहाज नबुव्वा से मुलुकियत तक पहुंचते पहुंचते एक दिन में तो बात नहीं हो गई थी ना, दौरे बनू उमैया जो है ट्रांजिटरी पीरियड है। असल मुलुकियत जाकर जो जमी है वो दौरे बनू अब्बास है, जब महल बने और ठाठ जमे, वो दौर दर हकीकत, वरना इससे पहले अरबी हजारत और बदवियत जो है दौरे बनू उमैया में बरकरार थी। लेकिन बहरहाल जालिम हुकूमत थी, इसमें तो कोई शक नहीं, मैं चंद उसके इशारे कर रहा हूं। जो कुछ हुआ हुसैन इब्ने अली रजी अल्लाह तआला अन्हुमा के साथ करबला में,
और ये तो चूंकि उनका जिक्र जो है बहुत ज्यादा होता है, हर साल जो है खास एहतमाम से होता है, इसलिए बच्चा बच्चा वाकिफ है। वही कुछ हुआ हजरत अब्दुल्ला इब्ने जुबैर के साथ मक्का मुकर्रमा में, ऐन मक्का मुकर्रमा में ज़िबह किए गए हैं, हुरमत हरम मक्की को बट्टा लगा है। फिर वाकया हर्रा हुआ है, तीन दिन तक मदीने को लूट मार किया गया और मदीने के अंदर खवातीन की बेहुरमती हुई। वाकया हर्रा, हरम नबवी जो है उसकी बेहुरमती हुई। फिर हज्जाज इब्ने यूसुफ के हाथों सैकड़ों ताबी शहीद किए गए। तो तारीख के हकायक हैं, और मेरे लिए उससे भी कहीं ज्यादा दर्दनाक और तारीख के एतबार से कहीं ज्यादा फैसला कुछ जुल्म जो था, मोहम्मद इब्ने कासिम को बुलाकर शहीद कर दिया। वो नौजवान, टीन एजर नौजवान जो आया था, फातेह था और इतना नेक, इतना पारसा, हिंदुओं ने अपने जहन के मुताबिक उसे अवतार का दर्जा दिया। वो तो अपने जहन से सोचेंगे ना, मूर्तियां बनाकर मंदिरों में रख दी गई जिनको पूजा जा रहा था। ऐसा नेक, इतना साले, इतना पारसा, ऐसा मुत्तकी, ऐसा आदिल हुक्मरान, अगर कहीं उन्हें मौका मिल गया होता तो उसी वक्त हिंदुस्तान पूरा फतह हो जाता। लेकिन मुलुकियत को सबसे बड़ा खतरा लाहिक हो जाता है अगर कोई शख्स इतना पॉपुलर हो गया, तो हमें खतरा है, हमारे इख्तदार को खतरा है। वहां तो सोचने का अंदाज ये होगा, क्या जुर्म था मोहम्मद इब्ने कासिम का। तारीख खामोश है, बेगुनाह बुलाया गया, शहीद कर दिया। यही हुआ बैन ही मूसा इब्ने नुसैर के साथ रहमतुल्लाह अलैह, जिसने के शिमाली अफ्रीका का अक्सर व बेशतर हिस्सा फतह किया था, और उसके एक अदना कमांडर थे तारिक इब्ने ज़ियाद, तारिक उमर किनारा अंदलुस सफीना सोख्त, जिसने पूरा जो है आइबेरियन पेनिनसुला फतह किया है। मूसा इब्ने नुसैर को भी बुलाकर जान बख्शी कर दी गई, बूढ़े थे बहुत, वरना यह कि इतना जलील किया गया है, तेज धूप में खड़ा रखा गया है, बेहोश होकर नीचे गिरे। खतरा दोनों से एक ही बात का था कि हमारी बादशाहत को इन अफराद की ये पॉपुलैरिटी जो है उससे खतरा लाहिक हो गया। ये है वो, अभी तो ये दौरे, मैं अभी बनू मैया की बात कर रहा हूं सारी, फिर जो भी ठाठ जमे हैं और जो ऐश हुए हैं और कोहे काफ का सारा निस्वानी हुसन जो है जो बगदाद के महलों में आया है, फिर रक्सो सुरूद जो भी हुआ है सब कुछ सबको मालूम है। अलिफ लैला जो है बगदाद की हजार रातें जो है, ये सारी की सारी दास्तानें ज़हन में रख लीजिए। ये है बहरहाल तीसरा दौर, चौथा दौर आपने फरमाया सुम्मा तकूनु मुल्कन जबरियन, फिर एक और मुलुकियत आएगी और वो होगी मजबूरी वाली मुलुकियत। चूंकि हमारे पास कोई गवाही मौजूद नहीं है कि इसका फर्क हुजूर से पूछा गया हो कि हुजूर ये दोनों मुलुकियतों का क्या फर्क है, मुलुकियत काट खाने वाली मुलुकियत और फिर चौथा दौर है मुलुकियत जबरी मुलुकियत, तो आपने क्या जवाब दिया, कोई रिकॉर्ड नहीं है, नहीं मालूम उस वक्त क्या समझा गया। आज हमारे सामने रोज़े रोशन की तरह वाज़े कि इससे मुराद क्या है। पहला मुलुकियत का दौर वो था कि मुलूक मुसलमान तो थे, कलमा गो तो थे, फिर मुलुकियत जो आई है हम पर वो गैर मुस्लिमों की हाकिमियत और गुलामी, वेस्टर्न इंपीरियलिज्म, यूरोपियन पावर्स, कॉलोनियल पावर्स, बर्तानिया के गुलाम, फ्रांस के गुलाम, इटली के गुलाम, वलंदेजियों के गुलाम, ये गुलामी, ये चौथा दौर है जिसकी कि हदीस में खबर दी गई। यहां मैं इस वक्त सिर्फ इशारा कर रहा हूं, तफसील से आज ही बाद में अर्ज करूंगा। ये चौथा दौर अभी खत्म नहीं हुआ, एक एतबार से खत्म हुआ है, एक एतबार से जारी है। खत्म इस एतबार से हुआ है कि डायरेक्ट रूल बराह रास्त गुलामी खत्म हो गए, तमाशा दिखाकर मदारी गया, अंग्रेज और उसके फौजी गए, फ्रांसीसी गए, वलंदेजी गए, अतालवी गए, सब गए,
डायरेक्ट रूल खत्म, इस एतबार से खत्म हुआ, लेकिन इनडायरेक्ट रूल बरकरार है, रूल बाय प्रॉक्सी या रिमोट कंट्रोल, सब उनके शिकंजे में, हमारी मईशत उनके शिकंजे में, हमारे वसाइल उनके कब्जे में, हमारे जहन उनके काबू में, और अब तो जिस दर्जे CNN और न मालूम किस किस के जरिए से हमारे जहनों के ऊपर जो भी जबर आ रहा है, कहां बच कर जाएगा, कौन बच सकेगा? फिर ये कि उससे पहले अभी हम तहजीबी अंदाज में गुलाम, इल्म में भिकारी, टेक्नोलॉजी में भिकारी उनके दस्त निगर, तो दर हकीकत ये चौथा दौर जुज़वी तौर पर खत्म हुआ है, लेकिन दर हकीकत मानवीय एतबार से अभी उसका तसलसल जारी है। मैंने अक्सर जगहों पर इसको कराची के हवाले से बयान किया, कराची में लांडी कोरंगी शायद यही मामला होगा, और जो ये न्यू कराची वगैरह में भी जो बस स्टॉप्स आते हैं, 3 नंबर, फिर 3.5 नंबर, फिर 4 नंबर, फिर 4.5 नंबर, फिर 5 नंबर, तो हम 4.5 नंबर पर खड़े हैं इस वक्त। चौथा दौर एक दर्जे में खत्म हुआ है, एक दर्जे में अभी बाकी है, उस पर मैं बाद में अर्ज करूंगा, और अभी जो उसका आधा हिस्सा बाकी है वो पहले से कहीं ज्यादा तल्ख है, उसके शदाइद और मसाइब पहले से कहीं बढ़कर होंगे, लेकिन वो मेरी गुफ्तगू में बाद में आएगी बात। अब आए हम आखिरी दौर पर, हुजूर ने फरमाया बहरहाल इसको भी खत्म होना है, सुम्मा यरफाउल्लाहु इज़ा शाअ यरफा, फिर इस दौर को भी अल्लाह उठा लेगा जब चाहेगा कि उठा ले, सुम्मा तकूनु खिलाफतन अला मिनहाजिन नबुव्वा, फिर दौर आएगा खिलाफत अला मिनहाजिन नबुव्वा का। ये है वो नवीद जहां फजा, ये है वो खुशखबरी, मौजूदा मायूस कुन हालात में तकरीबन नाकाबिल यकीन हालात के एतबार से, फैक्ट्स ऑन दी ग्राउंड्स के एतबार से तो बिल्कुल कहीं उसके शान गुमान नहीं, आस पास का कोई इम्कान नहीं, लेकिन वाकया ये है कि ये मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, सुम्म तकून खिलाफत अला मिनहाजिन नबुव्वा, फिर खिलाफत अला मिनहाजिन नबुव्वा का दौर आएगा। इसके बाद रावी फरमाते हैं हजरत नुमान इबन बशीर, सुम्म सकत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये फरमा कर हुजूर खामोश हो गए। खामोश क्यों हो गए? कि इसके बाद दुनिया का खात्मा है, ये मैं बाद में मजीद वजाहत से अर्ज करूंगा, लेकिन इस रिवायत की एक और है किसी सनद के हवाले से, यही हदीस कदरे ज्यादा तफासील के साथ मौलाना मौदूदी ने अपनी किताब तजदीद व हियाए दीन में नकल की है। अफसोस ये कि उसका हवाला नहीं दिया कि वो कौन सी किताब से है, हमने इम्कानी हद तक उसकी कोशिश की है कि हमें कुतुब अहादीस में उसका कोई हवाला मिल जाए, लेकिन ताहाल नहीं मिल सका, लेकिन बहरहाल उन्होंने लिखी है और बाकी सारा मज़मून वही है जो मैंने बयान कर दिया। आखिर में जब खिलाफत अला मिनहाजिन नबुव्वा कायम होगा तो उसके बारे में फरमाया, उस हदीस में मजीद इजाफी अल्फाज ये हैं हुजूर के, तामलु फिन्नास बिसुन्नतिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, फिर जब वो खिलाफत अला मिनहाजिन नबुव्वत का निज़ाम कायम हो जाएगा तो लोगों में सुन्नत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुताबिक मामला होगा। वयुल्किल इस्लामु बिजरानिही फिल अर्द, और इस्लाम अपने झंडे जमीन में गाड़ देगा। यर्दा अन्हा साकिनुस समाए व साकिनुल अर्द, फिर उस निजाम से आसमान वाले भी राजी हो जाएंगे, जमीन के रहने वाले भी राजी हो जाएंगे। ला तदरुस समाओ मिन कतरिन इल्ला सबतहु मिदरारा, आसमान नहीं रोकेगा अपना एक कतरा भी, उसे मूसलाधार बारिश की शक्ल में जमीन पर नाजिल फरमा देगा। वला तदउल अर्द मिन नबातहा व बरकातहा शयन इल्ला अखरजत, और जमीन भी अपने खजानों में से कुछ नहीं रोकेगी, अपनी नबातात और अपनी बरकात सारी की सारी उडेल देगी, उगल देगी, बाहर निकाल देगी। ये दौर है उस खिलाफत अला मिनहाजिन नबुव्वा की शान जो है इस हदीस में इजाफी तौर पर वारिद हुई है। अब देखिए जहां तक इस खबर का ताल्लुक है, जैसा कि मैंने अर्ज किया
अगर हालात जो ऑब्जेक्टिव कंडीशंस दुनिया के हैं उनके एतबार से अनबिलीवेबल मालूम होता है, लेकिन हमारे ईमान का तकाजा है, जहां शर्त नंबर एक है अल्लज़ीना यूमिनूना बिलगैब, नबी को मान लिया वह सादिकुल मसदूक, उनकी दी हुई हर खबर पर ईमान लाजिम, हदीस सही है, सनद सही है, समझ में आए या ना आए, बिलीवेबल नजर आए या अनबिलीवेबल नजर आए, मानना है, होकर रहेगा, इसमें किसी शक व शुबे की गुंजाइश नहीं। अलबत्ता मैं समझाने के लिए बास बातें अर्ज कर रहा हूं, वो ये है कि ये सदी जो है 20वीं सदी ईस्वी, अब मैं जरा चूंकि सारी गुफ्तगू ईस्वी कैलेंडर ही से कर रहा हूं और ये बात खासतौर पर ईस्वी कैलेंडर ही से समझ में आएगी, ये वाकईतन मजमूए अजाइब व गराइब है। पूरी तारीख इंसानी में इतना प्रोफाउंड दौर कोई नहीं गुजरा जो ये सदी का मामला है। मैं चंद हवाले दे रहा हूं, इस सदी में दो अजीम ममलकतों का ऐसा खात्मा हुआ कि नामो निशान मिट गया। आगाज में सल्तनत उस्मानिया, 3 बर्रे आजमों पर फैली हुई सल्तनत, पूरा मगरबी एशिया, पूरा शिमाली अफ्रीका और मशरकी यूरोप का कितना बड़ा रकबा, नसियम मनसिया, जस्ट वैनिश्ड, नक्शों से गायब। और इख्तिताम पर USSR, चंद साल पहले भी कोई गुमान तक नहीं कर सकता था कि ये सुपर पावर वक्त की, अमेरिका को लाले पड़े हुए थे, आपको मालूम है कि खलाई तस्खीर में रूस कहीं आगे था अमेरिका से, अमेरिका को अपने सारे वसाइल झोंकने पड़ रहे थे टू कैच विद रशिया, लेकिन देखते ही देखते खाब था जो कुछ को देखा, जो सुना अफसाना था, कहां गई वो। तो क्या अजब है कि कोई तीसरी ताकत भी इसी तरीके से पिघल कर रह जाए, और जानने वाले जानते हैं कि अमेरिका का वो अंजाम दूर नहीं है, आगाज हो चुका है, इस कदर क्राइसिस है, इकोनॉमिक क्राइसिस, इतना लो चला गया है मामला उनकी इकोनॉमी का, और ये के सारी इकोनॉमी का जो असल लीवर है वो यहूद के हाथ में है, जब चाहेंगे एक जुम्बिश से फिर डबल रोटी नजर नहीं आएगी, जैसे रूस में नजर नहीं आती थी डबल रोटी, और ये वो करेंगे। मैं तो इन तमाम चीजों को 2 और 2 4 की तरह जानता हूं, वो वक्त दूर नहीं कि उन्हें मस्जिद अक्सा को मुनहदिम करके और हैकल सुलेमानी को तामीर करना है, इसके रास्ते में मुजाहिम होने वाला मुसलमान तो कोई है ही नहीं, अगर है तो अमेरिका है, लिहाजा पहले उसका तिया पांचा करेंगे फिर इकदाम करेंगे। जो हजरात मगरिब के हालात को इस नुक्ते नजर से देखते हैं कि ज़ायनिस उनके प्लान्स क्या हैं, जो स्टडी करते हैं, वो तकरीबन यकीन के साथ कह रहे हैं कि अमेरिका का यह हशर ज्यादा दूर नहीं है। बहरहाल अगर दो अजीम ममलकतें खत्म हो सकती हैं, दो अजीम सल्तनतें, तो अमेरिका क्यों नहीं हो सकता। इसी तरह आइए, दो अजीम जंगें इस सदी में हुई, करोड़ों इंसान कत्ल हुए कि नहीं हुए, क्या तीसरी जंग नहीं हो सकती, जिसकी खबर हदीस में है, अल मलहमतुल उज़्मा, उज़्मा आजम का मुअन्नस है, जंग अजीम नहीं जंग आजम, तारीख इंसानी की अजीम तरीन जंग, और हालात बड़ी तेजी से उधर जा रहे हैं। दर हकीकत यह तीसरी सलीबी जंग होगी, लेकिन यह है कि यह उसको कहा है हुजूर ने अल मलहमतुल उज़्मा, ईसाई लिटरेचर में आर्मगेडॉन के नाम से वो मौजूद है, बाइबल की आखिरी किताब है द बुक ऑफ रेवलेशंस, और उसमें उस जंग का तस्करा मौजूद है आर्मगेडॉन, और हदीस नबी में उसको कहा गया अल मलहमतुल उज़्मा। तो दो इतनी अजीम जंगें हुई है तो तीसरी कौन सी अनहोनी बात है। तीसरा अजूबा जो इस सदी में हुआ है, 2000 बरस से यहूदी कौम दर दर मारी फिर रही थी,
सन 70 ईस्वी से वो बेघर हुई है। सन 70 ईस्वी में यरूशलेम पर टाइटस रूमी ने हमला किया, 133,000 यहूदी एक दिन में कत्ल किए। हैकल सुलेमानी मिस्मार, और वो मिस्मार पड़ा है अब तक। 1923 बरस हो गए कि उनका काबा जो है वो मुनहदिम पड़ा हुआ है। 2000 साल तक ये कौम, इसका कोई घर नहीं था, कोई दर नहीं था। इसीलिए कहते हैं डायस्पोरा, ये हमारी तारीख का इंतशार का दौर है, जिधर जिसका सींग समाया चला गया। इस सदी में उसे घर मिला है, इसराइल वजूद में आया है, और किस शान और शौकत के साथ आया है। ज्यादा से ज्यादा यहूदी दुनिया में है 13-14 मिलियन, 1,30,00,000। सिर्फ अरबों को गिनती कर लीजिए तो 20-25 करोड़ है। लेकिन जो भी हकीकत, जो मानवी तनासुब है हकीकत के एतबार से, वो क्या है आपके सामने? क्या अजब है कि ये इस मग़ज़ूब और मलऊन कौम का, जिस तरह के चिराग बुझने से पहले जरा भड़कता है, इधर हकीकत ये एक भड़क है आखिरी, चमक के गुल होने से पहले जरा उसकी भड़क है। ये मैं अभी तो सिर्फ ये अर्ज कर रहा हूं, जो वो कुछ हो सकता है तो ये क्यों नहीं हो सकता। बाकी मुझे अर्ज करना है कि ये क्यों होगा, इसका फलसफा क्या है, हिकमत कुरान और हदीस से उसके लिए सुगरा कुबरा क्या मिलता है, ये तो बाद में अर्ज करूंगा। इसी तरह नोट कीजिए, खिलाफत उस्मानिया का खात्मा इस सदी में हुआ, तो कोई अजीब बात तो नहीं कि अहिया भी हो जाए। जहां में अहले ईमा सूरत खुर्शीद जीते हैं, इधर डूबे उधर निकले, उधर डूबे इधर निकले। और ये जरा नोट कर लीजिए, ये तारीखी जो फैक्ट्स हैं ये लोगों के इल्म में नहीं है। ये शेर जो है जो मैंने पढ़ा है अभी, यूं ही नहीं पढ़ दिया। जब हस्पानिया में खुर्शीद इस्लाम गुरूब हो रहा था, 800 बरस की हुकूमत गरनाता की खत्म, बच्चा बच्चा या कत्ल या शिमाली अफ्रीका के साहिल पर डंप, ऐन उसी वक्त यूरोप के मशरिक में इस्लाम का सूरज तुलू हो रहा था, उसी वक्त तो तुर्क दाखिल हुए। जहां में अहले ईमा सूरत खुर्शीद जीते हैं, उधर डूबे इधर निकले, इधर डूबे उधर निकले, इस्लाम को तो रहना है। हुजूर की हदीस है, अना आखिरुल मुरसलीन व अंतुम आखिरुल उमम, मैं आखिरी रसूल हूं, तुम आखिरी उम्मत हो। और ये उम्मत किसी एक नस्ल पर तुम अपनी है नहीं। अरब माजूल हुए, तुर्कों के हाथ में झंडा थमा दिया, तुर्क माजूल हो गए, क्या अजब कि अब हिंदियों के हाथ में झंडा आने वाला। अता मोमिन को फिर दरगाह हक से होने वाला है, शिकोहे तुर्कमानी ज़हने हिंदी नुतके आराबी। क्या पता, ये तो हकाइक है तारीख के, है आया फितना तातार के अफसाने से, पासमा मिल गए काबे को सनम खाने से। और अगर उस्मानियों पर कोहे गम टूटा तो क्या गम है कि खूने 100,000 अंजुम से होती है सहर पैदा। कोई पता नहीं, खिलाफत का सूरज गुरूब हुआ, अब वो तुलू इस सदी के शुरू में गुरूब हुआ, इस सदी के आखिर में तुलू हो जाए, कोई अजीब बात नहीं, अनहोनी बात नहीं। आखिरी बात अर्ज कर रहा हूं, ये बात बहुत अहम है। जब खिलाफत, जैसी भी वो खिलाफत थी, वो मैं बाद में अर्ज करूंगा, वो खिलाफत अला मिनहाज नबुव्वा तो नहीं थी, मुलूकियत थी, लेकिन जैसी भी खिलाफत थी, उसकी तंसीख हुई है तो रद्द अमल कहां हुआ? सिर्फ बर्रे अजीम पाक और हिंद में। हालांकि खिलाफत थी तो पूरे आलम इस्लाम की खिलाफत थी, आंसू बहाने चाहिए थे तो पूरे तमाम दुनिया के मुसलमानों को बहाने चाहिए, कहीं कोई रद्द अमल नहीं। तहरीक चली सिर्फ इस सलम खाना हिंद में, और किस शिद्दत से चली, गांधी को शरीक होना पड़ा। उसे नजर आ गया था कि अगर मैंने इस वक्त मुसलमानों का साथ न दिया इस खिलाफत तहरीक में, तो फिर आइंदा मुसलमानों से मैं किसी तआवुन की तवक्को नहीं कर सकता।
कहां गांधी, हिंदू महात्मा, कहां खिलाफत, चाहे नस्बत खाक राबा आलम पाक, लेकिन गांधी शरीक हुआ उसमें। इस जोर की बोली, अम्मा मोहम्मद अली की जान बेटा खिलाफत पे दे दो, पूरा बर्रे सगीर बर्रे अजीम जो है गूंज उठा इस तराने के साथ। तो कोई अजब नहीं कि जहां वो रद्द अमल हुआ था वहीं से उस खिलाफत का आगाज। बाकी एक बात जो अभी मैंने अर्ज की थी, मैं चाहता हूं उसे जरा बयान कर दूं। वो खिलाफत जो खत्म हुई है 1924 में, इकबाल ने मातम कहा, चाक कर दी तुर्के नादा ने खिलाफत की कबा, सादगी अपनों की देख औरों की अय्यारी भी देख। वाकया यह है कि मुस्तफा कमाल ने उस वक्त सहूनियों के एजेंट का काम किया, चुनाचे एक वाकया जो बहुत अजीम है, हजरत शेखुल हिंद रहमतुल्लाह अलैह असीर माल्टा, जब माल्टा में असीर थे 1920 में तो वापस आ गए, 1915 या 16 में गिरफ्तारी हुई थी मक्का मुकर्रमा से। इसके दरमियान का वाकया है ये कि जो कमांडेंट था उनका माल्टा में, जो उनका नजरबंदी कैंप था जिसमें वो थे, उसका अंग्रेज कमांडेंट था वो, हजरत शेखुल हिंद को बहरहाल देखा, दरवेश आदमी है, अकीदतमंद हो गया था। एक रोज शेखुल हिंद उनसे पूछते हैं कि आप हमारी खिलाफत के पीछे क्यों पड़े हुए, ये आपको क्या तकलीफ देती है, ये तो मुर्दा खिलाफत है, यूरोप का मर्दे बीमार कहते थे ना, तो आपको इससे क्या तकलीफ है, रहने दे हमारी खिलाफत। उस शख्स ने जवाब दिया, मौलाना इतने भोले ना बनिए, आपको भी मालूम है और हमें भी मालूम है, ये गई गुजरी खिलाफत भी इतनी ताकतवर है कि अगर कहीं दारुल खिलाफा से जिहाद का ऐलान हो जाए तो मशरिक से मगरिब तक लाखों मुसलमान सर से कफन बांध कर निकल आएगा, आज भी इसके अंदर यह हाल है। इसीलिए खिलाफत की तंजीम सिंबल खत्म हो गया। ये इस सदी का बड़ा अजीब वाकया है, 1924 से लेकर अब 94 आ रहा है, 70 बरस होने को है, नॉमिनल खिलाफत का भी वजूद पूरी दुनिया में नहीं है, उम्मत की तारीख में इससे पहले ये नहीं हुआ। बहरहाल अब आगे चलिए, नूरुन आला नूर के मिस्ताक, इस नवीद जहां फिजा जो है उसके अंदर एक डायमेंशन का इजाफा कर रहा हूं। अब जब यह खिलाफत कायम होगी तो यह दुनिया के किसी खित्ते पर ऑक्सस से अटलांटिक तक महदूद नहीं होगी, आलमी होगी, ग्लोबल होगी, पूरे आलम इंसानियत पर मोहित होगी, पूरे कुरे अर्ज पर कायम होगी। और इसके लिए जो मैं दलाइल देना चाहता हूं, अगरचे सराहत के साथ पेशेन गोइयां हदीस नबवी में है, लेकिन इसका सुगरा कुबरा खुद कुरान में मौजूद है। आपको मालूम है कि मंतिक में कजिया जो होता है उसके कुछ प्रेमिसेस होते हैं, जो भी प्रोपोजिशन है उसके प्रेमिसेस हैं, सुगरा कुबरा जोड़िए तो नतीजा निकल आएगा। तो मैं कुरान से बात शुरू करना चाहता हूं कि सुगरा कुबरा कुरान में है वो क्या है। तीन दफा वो आयत वारिद हुई है जो आज भी हम तर्जुमा कर चुके हैं, हुवल्लज़ी अरसला रसूलहु बिल हुदा व दीनिल हक लियुज़हिरहु अलद्दीन कुल्लिह। हुवा से लेकर कुल्लिह तक एक हर्फ का एक शोशे का फर्क नहीं है, तीन दफा आया। सूरह तौबा आयत नंबर 33, सूरह सफ आयत नंबर 9, सूरह फतह आयत नंबर 28। इसको तो सुगरा बना लीजिए, कुबरा क्या है? पांच जगह कुरान में जरा मुख्तलिफ अल्फाज में एक मफहूम आया है कि हुजूर की बेसत पूरे आलम इंसानी के लिए है, जिसकी वाज़े तरीन आयत जो है वो सूरह सबा की आयत नंबर 38 है, वमा अरसलनाका इल्ला काफ्फतन लिन्नास बशीरन व नज़ीरा। ऐ नबी, हमने आपको नहीं भेजा है मगर पूरी नौ इंसानी के लिए बशीर और नजीर बनाकर। बेसत मोहम्मदी का मकसद गलबा दीन, उस बेसत की वसअत पूरा आलम इंसानी, दोनों को जोड़िए तो क्या नतीजा निकलेगा? क्या बेसत मोहम्मदी अला साहिब सलात वसलाम
अपने मकसद के एतबार से शर्मिंदा तामील और शर्मिंदा तकमील रह जाएगी, लाजमन मकसद पूरा होगा और यह उसी वक्त पूरा होगा। बड़े प्यारे अल्फाज है इकबाल के, वक्त फुर्सत है कहां, काम अभी बाकी है, नूरे तौहीद का इतमाम अभी बाकी है, आसमां होगा सहर के नूर से आई न पोश और जुल्मत रात की सीमा पा हो जाएगी। अजीब नज़्म है, इल्हामी नज़्म है। ये जहां मामूर, ये चमन मामूर होगा नगमे तौहीद से, शरब शब गुरेजा होगी आखिर जलवाए खुर्शीद से, आखिरी शेर ये, आसमां होगा सहर के नूर से आई न पोश और जुल्मत रात की सीमा पा हो जाएगी। आंख जो कुछ देखती है लब पे आ सकता नहीं, महवे हैरत हूं कि दुनिया क्या से क्या हो जाएगी, शब गुरेजा होगी आखिर जलवाए खुर्शीद से, ये चमन मामूर होगा नगमे तौहीद से। याबुदूननी ला युश्रिकून बी शया, फिर मेरी ही बंदगी करेंगे, मेरे साथ कोई शिर्क नहीं होगा। ये होकर रहेगा और ये बेशत मुहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मकसद है जिसकी तकमील होगी। अब सरी खबरें हैं जो अहादीस में आई हैं अला साहिब सलात वसलाम। दो हदीसें मैं आपको सुना रहा हूं, सही मुस्लिम की रिवायत है, यके असहीहैन, सही बुखारी सही मुस्लिम हदीस के मजमुओं में टॉप मोस्ट। सही मुस्लिम की रिवायत हजरत सौबान से रजी अल्लाह ताला अन सौबान रजी अल्लाह ताला, ये भी हुजूर के गुलामों में से थे जो आजाद कर दिए गए, मौला है हुजूर के सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, حضرت صوبان فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول نے ارشاد فرمایا ان الله زوى لي الارض, اللہ نے میرے لیے کل زمین کو سکیڑ دیا یا لپیٹ دیا۔ یہاں کوئی اشتباہ نہ ہو کہ کیسے ہو سکتا ہے, زمین تو گول ہے, کیسے سکیڑی جا سکتی ہے, کیسے لپیٹی جا سکتی ہے۔ یہ اللہ کا اور نبیوں کا جو معاملہ ہے وہ ہمارے فہم سے بالا تر ہے۔ شب معراج کس کے سمجھ میں آئے گی اور جنت کا کی سیر اور دوزخ کا مشاہدہ کیسے اس دنیا میں اس زندگی میں ہوا۔ ابراہیم کے بارے میں کہا ہے کذالک نوری ابراہیم ملکوت السماوات والارض, آسمان اور زمین کے ملکوت دکھاتے رہے ہم انہیں, اپنی خفیہ مملکت کے رازوں کی جو ہے ان کو رازداں بنایا ہے۔ تو حضور کو کیا کیا دکھایا, کیسے دکھایا, بس جو فرمایا ہے وہ مانو, مستند ہے ان کا فرمایا ہوا۔ ان اللہ زوا لی الارض, اللہ نے میرے لیے زمین کو لپیٹ دیا یا سکیڑ دیا۔ فرائتو مشارقہا و مغاربہا, تو میں نے اس کے سارے مشرق بھی دیکھ لیے, سارے مغرب بھی دیکھ لیے۔ و ان امتی سیبلغ ملکہا ما زوی علی منہا, اور سن لو میری امت کی حکومت ان تمام علاقوں پر قائم ہو کر رہے گی جو مجھے زمین کو سکیڑ کر یا لپیٹ کر دکھا دیے گئے۔ ہے کسی شک و شبے کی گنجائش؟ دوسری حدیث سن لیجئے, یہ مسند احمد ابن حنبل کی ہے رحمہ اللہ, اور اس کے راوی ہیں حضرت مقداد ابن الاسود رضی اللہ تعالی عنہ, فرماتے ہیں قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, حضور نے ارشاد فرمایا لا يبقى على ظهر الارض بيت وبر ولا مدر الا ادخله الله كلمه الاسلام, زمین کی پشت پر نہ کوئی اینٹ گارے کا بنا ہوا گھر رہے گا, نہ کوئی اونٹ کے بالوں کے کمبلوں کا بنا ہوا خیمہ رہے گا جس میں اللہ کلمہ اسلام کو داخل نہ کر دے۔ دیکھیے نوع انسانی دو ہی طرح پہ ہے دنیا میں, یا سیٹلڈ سیویلائزیشنز ہیں, مکان ہیں, شہر ہیں, گاؤں ہیں, اینٹ گارے کے مکان کچے ہوں, پکے ہوں, سیمنٹ کے ہوں, یا پھر نومیڈک ٹرائبز ہیں, وہ اپنے خیمے لیے پھرتے ہیں۔ دونوں کو کور کیا ہے, لا یبقى على ظهر الارض بیت وبر ولا مدر الا ادخله الله کلمۃ الاسلام۔ یہ حدیث تو خیر انتہائی اہم حدیث ہے حکمت اور فلسفہ دین کے اعتبار سے۔ فرمایا بعز عزیز و ذل ذلیل,
हर घर हर खेमे में इस्लाम का दाखला इन वन ऑफ द टू वेज होगा, दो में से एक शक्ल होगी, साहिब इज्जत के एजाज के साथ और किसी मगलूब की मगलूबियत के साथ। उर्दू में मैंने वो लफ्ज इस्तेमाल नहीं किया, जलील की जिल्लत के साथ, तजलील के साथ। अरबी में असल में जलील का बुनियाद है, बुनियादी मफहूम है वो कमजोर, मगलूब। यानी इसकी भी वजाहत फरमाई हुजूर ने, इम्मा युइज्जुहुमुल्लाह हो, या तो अल्लाह घर वालों को खेमे वालों को इज्जत देगा, फयजअलुहुम मिन अहलिहा, उन्हें खुद इस्लाम के अहल में से बना देगा, उस कलमा इस्लाम के कबूल करने वालों में बना देगा। वो जब इस्लाम ले आएंगे उनके घरों में उनके खेमों में इस्लाम दाखिल होगा उनके एजाज के साथ। कुरान मजीद में यह आयत सूरह मुनाफिकून में आई है, वलिल्लाहि अल-इज्जतु वलिरसूलिही वलिल्मुमिनीन वलाकिन्नल मुनाफिकीन ला यअलमून। इज्जत तो अल्लाह के लिए है, या अल्लाह के रसूल के लिए, या अहले ईमान के लिए। जो ईमान ले आएगा उसके घर में कलमा इस्लाम दाखिल हुआ उसके एजाज के साथ। वज़ुल्ले ज़लील, इनकी शरा क्या फरमाई, औ युज़िल्लुहुमुल्लाहु फयदीनून लहा, या अल्लाह उन्हें मग़लूब कर देगा और वो इस्लाम की ताबेदारी करने पर मजबूर हो जाएंगे। मेरा इस हफ्ते को जो दर्स होगा वो सूरह तौबा की इन्हीं आयात का है जिसमें ये अल्फाज आए हैं, अहले किताब से जंग जारी रखो, हत्ता योतुल जिज़्यता यदिम वहुम सागिरून, यहां तक कि अपने हाथ से जिजिया पेश करें छोटे होकर रहे। अगर वो रहना चाहते हैं यहूदी या नसारा रहे, लेकिन उन्हें छोटे होना पड़ेगा, इस्लाम की बालादस्ती कबूल करनी होगी, लॉ ऑफ द लैंड इस्लाम का होगा, हाँ पर्सनल लॉ में मजहबी आजादी उन्हें दे दी जाएगी, जिजिया देना पड़ेगा। इस पर जैसे उस हदीस में था कि रावी ने आखिर में कहा सुम्मा सकता रसूलुल्लाह, यहां भी है हजरत मिकदाद फरमाते हैं फकुल्तो, मैंने अपने दिल में कहा, जो सूरह अनफाल में अल्फाज आए हैं, कातिलूहुम हत्ता ला तकूना फितनतुन व यकून अद्दीन कुल्लुहु लिल्लाह, फकुल्तो फयकून अद्दीन कुल्लुहु लिल्लाह, मैंने अपने दिल में कहा तब वो बात होगी कि दीन कुल का कुल अल्लाह के लिए हो जाएगा, कुल रूए अर्जी की हुकूमत अल्लाह की होगी। इस्लाम की हुकूमत के माने अल्लाह की हुकूमत। इन दो हदीसों की मौजूदगी में और सराहत जो है अल्फाज की, तो कम से कम मेरे लिए तो किसी शक व शुबे की गुंजाइश नहीं, शुद्नी अमर है ये होकर रहेगा। अलबत्ता इसको दो हवालों से और वाजे कर देना चाहता हूं। एक जरा फलसफियाना बात है, थोड़ी सी सकील है, सब हजरात के लिए शायद काबिल फहम भी ना हो, लेकिन यहां हर तरह के हर सतह के लोग हैं, मौजूद हैं। डॉक्टर रफीउद्दीन मरहूम व मग़फ़ूर की किताब है आइडियोलॉजी ऑफ द फ्यूचर, बड़ी मेरे नजदीक अहम किताब है। उसमें उन्होंने फलसफा इर्तिका के मराहिल बयान किए, इर्तिका के अमल, इर्तिका के मराहिल। फलसफा इर्तिका तो असल में डार्विन के नाम से जो है मशहूर हो गया है, उसको अपने ज़हन से निकाल दीजिए। नफ्स इर्तिका, डार्विन ने एक किस्म के इर्तिका का जिक्र किया है, उसकी तौजीह की है, उसके असबाब बयान किए हैं, स्ट्रगल फॉर एग्जिस्टेंस, सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट, एक्वायर्ड कैरेक्टर्स, उनका इनहेरिट होना वगैरह वगैरह, जो अब तक साबित नहीं हो सकी कोई बात। बायोलॉजी के फील्ड में वो अभी तक यूं समझिए कि कोई चाहे उसको एक कबूल आम तो हासिल है आम लोगों में, लेकिन साइंटिस्ट के अंदर उसको वो कबूलियत हासिल नहीं है। लेकिन एक है नफ्स इर्तिका, जिसके सबसे पहले बयान करने वाले इब्ने मिस्कवेह, मुसलमान हकीम और दाना इंसान, और जिसको बड़ी खूबसूरती के साथ बयान करने वाले मौलाना रूम। लेकिन डॉक्टर रफीउद्दीन ने उसके कुछ मराहिल बयान किए हैं, वो मैं आपके सामने रख रहा हूं। पहला मरहला फिजिकल एवोल्यूशन, जो भी कायनात की तखलीक के जो जदीद नजरियात है उसके तफसील में नहीं जाना चाहता। बहरहाल एक स्टेज वो है कि जिससे फिर केमिकल कंपाउंड्स बने हैं, और उनमें जब ऑर्गेनिक कंपाउंड्स वजूद में आ गए कि जिनमें हयात की सलाहियत थी, तो गोया के फिजिकल एवोल्यूशन अपने नुक्ते उरूज को पहुंच गया। अब हयात का आगाज हुआ तो सेकंड फेज है बायोलॉजिकल एवोल्यूशन, हयातियाती इर्तिका। डार्विन ने सिर्फ इससे बहस की,
یہ ارتقا اپنے عروج کو پہنچ گیا جب انسان وجود میں آ گیا. اس سے آگے حیاتیاتی ارتقا کی کوئی منزل نہیں. یعنی ارتقا جاری ہے لیکن اس کے پلینز, اس کی سطحیں بدل رہی ہیں. فزیکو کیمیکل ایولیوشن وہ پہلا تھا, بایولوجیکل ایولیوشن جب انسان اب گویا کہ وہ آخری سٹیج پر آ گیا, اب شروع ہوا اصل میں جسے ڈاکٹر رفیع الدین نے ایک مرحلہ بیان کیا ہے, میں معذرت کے ساتھ لیکن بہرحال اپنا ایک خیال ہے اس لیے میں نے وضاحت کر دی, یہ ان کا خیال نہ سمجھیے میرا خیال ہے, میں اس کو دو میں تقسیم کر رہا ہوں. سائیکولوجیکل اور انٹلیکچوئل جو ایولیوشن ہے, اب انسان کا ذہنی اور نفسیاتی ارتقا شروع ہوا. میرے نزدیک اس کا کلائمیکس حضرت ابراہیم ہے علیہ الصلوۃ والسلام. ڈاکٹر رفیع الدین اس کو حضور تک لے گئے. میرے نزدیک انٹلیکچوئل اینڈ سائیکولوجیکل ایولیوشن کی آخری انتہا حضرت ابراہیم کی ذات ہے. یہی وجہ ہے کہ تین نسبتیں ہیں ان کی, وَاتَّخَذَ اللَّهُ إِبْرَاهِيمَ خَلِيلًا إِنِّي جَاعِلُكَ لِلنَّاسِ إِمَامًا, اور ابو الانبیاء تو وہ ہیں, ان کے بعد سارے نبی انہی کی نسلوں میں آئے ہیں, چاہے وہ بنی اسرائیل ہو, بنی اسماعیل ہو, یا بنی مدین ہو, مدیان ہو, انہی کی نسل ہے. امام الناس, ابو الانبیاء, خلیل اللہ. اور یہ خلیل کے لفظ کو ذرا پہچان لیجیے, یہ عام لفظ نہیں ہے. آپ نے سنا ہوگا حضور کے بالکل آخری ایام جو ہیں حیات دنیاوی کے, اس وقت کے جو موتی ہیں آپ کے, ان میں سے ایک یہ بھی ہے کہ لو کنت متخذا خلیلا لاتخذت ابا بکر خلیلا, اگر میں کسی کو اپنا خلیل بناتا یعنی انسانوں میں سے, تو ابو بکر کو خلیل بناتا. اس حدیث سے کیا معلوم ہوا؟ ایک تو یہ کہ انسانوں میں عظیم ترین حضرت ابو بکر, دوسرا یہ کہ حقیقت میں وہ بھی اس مقام پر نہیں کہ جس کو خلیل کہا جا سکے. خلیل صرف اللہ ہے. لو کنت متخذا خلیلا, اگر میں بناتا کسی کو اپنا خلیل, لاتخذت ابا بکر خلیلا, وہ لفظ ہے جو اللہ استعمال کر رہا ہے ابراہیم کے لیے, واتخذ اللہ ابراہیم خلیلا. اب اس سے مقام اور کیا ہوگا اونچا؟ تو سائیکولوجیکل انٹلیکچوئل ایولیوشن حضرت ابراہیم پر, البتہ اس کے بعد در حقیقت تکمیل رسالت جو ہوئی ہے وہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر ہوئی, اس لیے کہ آپ نے ایک معاشرے کو وہاں تک بلند کر دیا جہاں تک کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو رفعت عطا فرمائی. نشہ پلا کے گرانا تو سب کو آتا ہے, مزہ تو تب ہے کہ گرتوں کو تھام لے ساقی. حضرت نوح علیہ السلام کی قوم ہلاک, حضرت ہود کی قوم ہلاک, حضرت شعیب کی قوم ہلاک, حضرت لوط کی قوم ہلاک, لیکن محمد الرسول اللہ نے اپلفٹ کیا ہے, اٹھایا ہے اور ایک معاشرہ قائم کیا ہے. یہ ہے اصل میں وہ کمال جو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا. اب اگلی بات وہ ہے جو ڈاکٹر رفیع الدین کی ہے. اب ایولیوشن کا صرف ایک امکانی فیز ہے اور وہ ہے گلوبلائزیشن آف دیٹ ریولوشن آف محمد صلی اللہ علیہ وسلم. یہ عمرانی ارتقاء اس انتہا کو پہنچ جائے, وہ جو جھلک دکھا دی تھی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نوع انسانی کے اجتماعی یادداشت میں, جس کو خواب کی حیثیت سے, حسین خواب, ہلکی ہلکی سی یاد باقی ہے, تم ملے تھے کہ خواب آیا تھا, وہ زمانہ, وہ جو نظام آپ نے قائم کیا صلی اللہ علیہ وسلم, جس کے نتیجے میں 1937 میں گاندھی کو کہنا پڑا ہے, تمام جو بھی وزارتیں بنی پورے ہندوستان میں کانگریس کی, ہریجن میں اس نے مقالہ لکھا ہے کانگریسی وزراء سے خطاب کرتے ہوئے, میں آپ لوگوں کے سامنے ابو بکر اور عمر کی مثال پیش کرتا ہوں, فالو دیم. اس لیے کہ وہ نظام جو قائم کیا محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم نے, اس سے اونچی کوئی بات انسان آج تک سوچ سکا ہی نہیں. اقبال نے صحیح تعبیر کی ہے, ہر کجا بینی جہان رنگ و مو, آنکھ از خاکش مروید آرزو, یا ز نور مصطفیٰ اورا بہاست, یا حنود اندر تلاش مصطفیٰ است. جو بھی خیر اور خوبی آج انسان کے پلے میں ہے, دامن میں ہے, یا محمد کے نور سے مستعار لیا گیا ہے صلی اللہ علیہ وسلم, یا ابھی نوع انسانی ادھر آگے بڑھنے کی کوشش کر رہی ہے جہاں محمد نے 1400 برس پہلے پہنچا دیا تھا صلی اللہ علیہ وسلم. یہ ارتقاء کی آخری منزل ہے, اس کے بعد کوئی اور امکان ہی نہیں. اب ارتقاء کی کون سا اور پلین باقی رہ گیا ہے؟
यही है बात जो मैं कहना चाहता था कि इसी वजह से हुजूर ने सुम्मा सकता रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। बहरहाल फलसफा इर्तिका और नजरिया इर्तिका के हवाले से भी ये लाजमी है। और एक और एतबार से बात अर्ज कर दूं, आपको मालूम है इस वक्त दुनिया में बात हो रही है गल्फ वार के बाद से न्यू वर्ल्ड ऑर्डर। नौ इंसानी काफी अरसे से इस सदी में यूं समझिए कि मुसलसल कोशिश हुई है कि कोई आलमी निजाम कायम हो जाए। जमाने का तकाजा है, साइंस की तरक्की हो गई, फासले मादूम के दर्जे में रह गए, पूरी दुनिया ने एक शहर की हैसियत इख्तियार कर ली, तो अब कोई निजाम भी तो एक होना चाहिए। यही वजह थी कि लीग ऑफ नेशंस वजूद में आई। लेकिन चूंकि उस निजाम के लिए फिक्री बुनियाद इंसान के पास कोई नहीं, इट फेल्ड। बेचारी कई रोज से दम तोड़ रही है, डर है खबर है बदना मेरे मुंह से निकल जाए। तकदीर तो मुबरम नजर आती है, लेकिन पीराने कलीसा की दुआ है कि ये टल जाए, और वो खत्म हुई, मर गई। फिर ये यूनाइटेड नेशंस ऑर्गेनाइजेशन वजूद में आई, ये भी एक अटेम्प्ट है एक आलमी निजाम की, फेल्योर है। वो आज अमेरिका के घर की लौंडी बनी हुई, ताकतवर के लिए है जो कुछ भी है, कमजोर के लिए तो कोई दादरसी नहीं। अब वो न्यू वर्ल्ड ऑर्डर आया है। दर हकीकत ये उस जो इर्तिका का अमल है उसकी तरफ एक पेशकदमी है जो हो रही है। अगरचे ये न्यू वर्ल्ड ऑर्डर जो इस वक्त है अभी तो वो पूरी तरीके से एस्टेब्लिश नहीं हुआ, हम सब तो उसके फंदे में आ चुके हैं, आलम इस्लाम पूरा का पूरा उसकी गिरफ्त में है। अलबत्ता अभी चाइना है कुछ थोड़ा सा, उस पर कुछ कमंदे डालनी पड़ेंगी। अभी जापान है, उसे कुछ थोड़ा सा टैकल करना होगा। नॉर्थ कोरिया ने सर उठा दिया है अचानक, उसका मसला हो जाएगा। लेकिन यह है कि आलम इस्लाम तो उनके कब्जे में है, पूरे तौर से शिकंजे में जकड़ा हुआ। लेकिन यह हकीकत के एतबार से न्यू वर्ल्ड ऑर्डर है। यह 1897 के प्रोटोकॉल और उसका जो नक्शा बनाया था यहूदियों ने, एल्डर्स ऑफ द ज़ायन ने बैठकर, दर हकीकत तदरीजन वो एक्सफोलिएट कर रहा है। 1919 ऐलान बालफोर, 1948 इसराइल का क्याम, 1967 ये रकबे कब्जे में लिए, और आज की खबर आपने पढ़ ली होगी कि इसराइल की सुप्रीम कोर्ट ने फैसला दे दिया है, आखिरी वर्डिक्ट, यरूशलम इज इंटीग्रल पार्ट ऑफ इसराइल। क्यों? यही वजह है कि सारी बातों पर गुफ्तगू करने के लिए इसराइल तो तैयार है। जेरिको में भी ले लो अपना सेल्फ रूल, गजा में भी ले लो, और तो और गोलान हाइट्स से भी पीछे हटने को तैयार है अगर शाम सुलह कर ले। लेकिन बात नहीं होगी तो यरूशलम के बारे में होगी, वो नहीं होगी, वो तो हमारा अटूट अंग है, इंटीग्रल पार्ट ऑफ इसराइल। आज की खबर है ये कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ इसराइल हैज गिवन द वर्डिक्ट एंड जजमेंट, और ये भी दर हकीकत उसी तरफ पेशकदमी है। मेरे नजदीक तो शायद 2 साल या 3 साल की बात है, सिर्फ मस्जिद अक्सा गिराई जाएगी, इसलिए कि इसके नीचे है बुनियादें हैकल सुलेमानी की, जो उनके लिए वही कुछ है जो हमारे लिए काबा है। 1923 बरस से इट्स लाइंग रेज टू द ग्राउंड। सिर्फ एक बुनियाद एक तरफ कुछ खड़ी हुई है, वहीं जाकर उसे वेलिंग वॉल कहते हैं, रोने धोने की जगह। इसराइली जाते हैं और वहां पर, और वाकया यह है कि वहां पर वो बिल्कुल जिस तरह टकरे मारते हैं दीवार को, मारते नहीं, थोड़ा सा 1 इंच का फर्क रख लेते हैं, आखिर यहूदी है, अपने सर का हिफाजत करता है, लेकिन मूवमेंट वही है उसकी, टक्करें जैसे कि मार रहा हूं। मैंने टेलीविजन पर देखा उनका नक्शा, ही रो धोकर, जैसे हमारे मातम भी होते हैं तो हाथ आराम आराम से टिकाकर, सिंबॉलिक मातम भी होता है, तो वो सारा का सारा वेलिंग जो है वहां पर उनकी, वो सिंबॉलिक वेलिंग होती है, लेकिन अंदाज वो ये टक्करे मारने का। और ये होना है इसलिए कि हमारे एक दोस्त जो अंजुमन खुद्दामुल कुरान कराची के सदर हैं, ज़ैनुल आबदीन साहब, वो जाया करते हैं, इंटरफेथ डायलॉग एक होती है, हर साल एक बड़ा जलसा होता है, उसमें वो जाते हैं। क्योंकि उन्होंने मुझसे ये बातें सुनी हुई थी, तो इस दफा उनके एक जानने वाले यहूदी जो वहां आए हुए थे इंटरफेथ डायलॉग में, वहां उन्होंने उनसे सवाल किया कि आप लोग अपना टेम्पल ऑफ सोलोमन कब तामीर करेंगे। थोड़ा चौंका, उसने कहा 2-3 साल। एग्जैक्टली दिस इज माई जजमेंट, इसलिए कि मस्जिद अयोध्या की गिराकर मुसलमानों की नब्ज को
हाथ रख कर देख लिया कि इनमें जान नहीं है। हमीयत नाम था जिसका, गई तैमूर के घर से, कुछ नहीं होगा। आलम अरब के कुछ जोशीले नौजवान खड़े होंगे, प्रोटेस्ट करेंगे, उन्हें भूलने के लिए इसराइल को गोलियां जाय करने की जरूरत नहीं है, वो तो मौजूद है, हसनी मुबारक है, शाह फहद साहब हैं, और जो भी अलजजायर के मराको के बादशाह हैं वो खुद भून देंगे। उस लिस्ट में एक और का इजाफा हो गया, वो पीएलओ के सरदार जो हैं यासिर अरफात हैं, वो भूनेंगे, अपनी गोलियां क्यों जाय करें। ये सारा इस तरफ जा रहा है मामला। लेकिन मैं इस वक्त जो बात कह रहा था वो ये है, ये न्यू वर्ल्ड ऑर्डर जो जीव वर्ल्ड ऑर्डर है एक दफा कायम होगा, लेकिन जब कायम हो जाएगा तो अब इसको जस्ट वर्ल्ड ऑर्डर ऑफ इस्लाम उसमें बदलना एक कदम होगा। इसको फर्क यूं समझिए, अगर 100 आदमी आपके सामने हो और 100 को तबलीग करके मुसलमान बनाना है तो 100 अशखास की हर एक की अपनी उफ्ताद तबा और है, ज़हनी सतह और है, उससे गुफ्तगू का अंदाज और होगा। यू हैव टू टैकल ईच वन सेपरेटली, हर एक से बात करनी होगी, बहस तमीज होगी, उसको तबलीग करेंगे, उसके इतराजात का जवाब देंगे। 100 गुना काम हुआ अगर किसी तरीके से उन सबको एक बना दिया जाए तो काम 1/100 रह गया आपका। एक को कन्वर्ट कर लीजिए, 100 कन्वर्ट हो गए। जब एक आलमी निजाम होगा तो उसके बाद तो एक स्टेप है उसके शिफ्ट ओवर का। तो इस एतबार से भी दुनिया जिधर जा रही है आलमी निजाम की तरफ तो जा ही रही है। सिर्फ यही है ना मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दी हुई खबर कि बिल आखिर वो आलमी निजाम इस्लाम का होगा और खिलाफत अला मिनहाज नबुव्वा का होगा। अब मैं अपनी आज की गुफ्तगू के आखिरी नुक्ते पर आ गया हूं। यह तो होगा और जो कुछ मैंने अब तक बयान किया है निहायत खुश आइंद, आप सबके दिल बाग बाग हो रहे होंगे कि ये कुछ होना है, दीन का गलबा हो जाएगा। लयस्तखलफन्नहुम फिल अर्द वला युमक्किनन्न लहुम दीनहुम अल्लज़ी तदा लहुम वला युबदिलन्नहुम मिन बाद खौफिहिम अमना, और होना भी है फिर पूरी आलमी सतह पर। लेकिन उससे कबल क्या होना है ये एक दर्दनाक बात है, जरा इसको अच्छी तरह अब जिगर थाम के बैठो, मेरी बारी आई। ये जो मैंने कहा था हम 4:30 पर खड़े हुए हैं, 5वां मरहला अभी हाफ द स्टेज अवे है। इसमें जो कुछ होना है देखिए, क्या गुजरे हैं कतरे पे गोहर होने तक, उसके जो मराहिल हैं उसको अच्छी तरह सुन लीजिए। और कुछ रोज फिजाओं से लहू बरसेगा और गमनाक ये तारीख अंधेरे होंगे। ये वो चीजें हैं कि जिनकी खबरें दी है मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने। फिर अर्ज कर रहा हूं, बदकिस्मती हमारी ये है अहादीस की तरफ हमारा रुझान है ही नहीं, और इस मरहले पर मैं अर्ज कर दूं उलमा का भी नहीं है। ये मुतअद्दिद उलमा ने मुझसे बाकायदा खुद तस्लीम किया कि ये जो हदीस की किताबों के आखिर में आते किताबुल फितन, किताबुल मलाहिम, किताबो अलामात साह, ये हम पढ़ते ही नहीं। हमारा सारा जोर जो है वो तो किताबु तहारा और किताबु सलात और किताबु ज़कात इबादात पर ख़त्म हो जाता। सारी बहसें हैं तो उसके बारे में है, सारी जो भी कील व काल है तो उसके बारे में है, इमाम शाफी का रद्द करना है तो उसके बारे में करना है, हदीस का और फिका की तदबीक करनी है तो वहाँ करनी है, यहाँ तक तो हम पहुँचते ही नहीं। मुतअद्दिद उलमा ने एतराफ़ किया। तो बदकिस्मती से ये चीजें जो किताबुल फितन, किताबुल मलाहिम, किताबु अलामातिल क़यामा, अल मलहमतुल उस्मा, खुरूज दज्जाल, क़यादत महदी, ये सारी खबरें हैं अहादीस सहीहा के अंदर, अहादीस मुतवातिरा के अंदर। लेकिन एक तो यह कि हजरत मसीह अलैहिस्सलाम के नुज़ूल की वो गुलाम अहमद कादियानी ने अलैहि मा अलैहि जो उसकी तौजीह की है खुद ही बनकर बैठ गया, तो बात ही खत्म हो गई। फिर आम मुसलमान भी कहते हैं छोड़ो इन बातों में पढ़ने से क्या है। वाकया यह है कि यह बातें अहम थी तो फरमाई मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, इनसे इस्तिग्ना बरतना तौहीन है मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। अच्छी तरह समझ लीजिए कि यह जो दिन आ रहे हैं जो निहायत सख्त है,
یہ جو امپیریلسٹ غلامی کا دور گزرا ہے اس کے مقابلے میں کہیں زیادہ سخت. اس کی جو توجیہ میں کرنا چاہتا ہوں اس وقت، اگرچہ میری کتاب چھپ چکی ہے، اس سال جو میں نے عید الفطر کے موقع پر ایک جلسہ عام کی شکل اختیار کی تھی، 1.5 گھنٹے کی ایک تقریر کی تھی، وہ اسی موضوع پر تھی. پھر نوائے وقت میں وہ مضامین میں نے، کچھ اور مضامین بھی بیچ میں آ جاتے تھے، لیکن کٹواں طور پر میں نے اپنی اس تقریر کا سارا مواد بھی جو ہفتے وار کالم جو چھپتا رہا جمعے کے روز اس میں مکمل کر دیا. اب وہ کتابی شکل میں آ چکا ہے. سابقہ اور موجودہ امت مسلمہ، ان کا ماضی، حال اور مستقبل، اور مسلمانہ نے پاکستان کی خصوصی ذمہ داری. چونکہ یہ کتاب چھپ چکی ہے، مجھے تفصیل میں جانے کی ضرورت نہیں ہے، میں چند سیلینٹ فیچرز آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں. اس لیے کہ مجھے پتا ہے کہ کتاب پڑھنا یہ کچھ ہماری عادت میں سے اب خارج ہو چکا ہے. یہ بات جو ہے بڑے پختہ ارادے کی اور عظیمت کی ضرورت ہوتی ہے. اس لیے میں، جو حضرات نہیں بھی پڑھ سکیں گے، کچھ نہ کچھ بات ان کے سامنے آ جائے. پہلے ایک جملے میں سمجھ لیجئے میری بات. جو یہ حالات آنے والے ہیں خلافت علی منہاج النبوہ کے عالمی سطح پر قیام سے قبل، ان کی اصل حقیقت کیا ہے؟ دو مسلمان امتوں کی سزاؤں کی آخری قسطیں ہیں کہ جو ابھی انہیں ملنے والی ہیں. ایک جملے کے اندر پوری بات ہے، لیکن اس کی تھوڑی سی شرح. پہلی بات تو یہ جانیے، دو مسلمان امتیں ہیں کون سی؟ پہلے میں حوالہ دے چکا ہوں، لَيَسْتَخْلِفَنَّهُمْ فِي الْأَرْضِ كَمَا اسْتَخْلَفَ الَّذِينَ مِن قَبْلِهِمْ. پہلے بھی ایک امت تھی نا. ہمارے عام مسلمان تو سمجھتے ہیں ہم ہی ہمیں اور کوئی تھا ہی نہیں. غالب کا بڑا پیارا شعر ہے، ریختہ کے ایک تم ہی استاد نہیں ہو غالب، سنتے ہیں اگلے زمانے میں کوئی میر بھی تھا. بالکل وہی بات ہے. دیکھیے میرے مفہوم کو غلط نہ سمجھیے گا خدا کے لیے، ورنہ میرے خلاف فتوے آنے شروع ہو جائیں گے. بات سمجھ لیجئے، بعض اعتبارات سے سابقہ امت مسلمہ ہم سے کئی درجہ افضل تھی. بعض اعتبارات سے فضیلت مطلقہ اس امت کو حاصل ہے. جیسے قرآن نے کہا، تِلْكَ الرُّسُلُ فَضَّلْنَا بَعْضَهُمْ عَلَى بَعْضٍ. جزوی فضیلت کسی اور نبی کو حضور پر کسی پہلو سے ہو سکتی ہے، لیکن کلی اور مطلق فضیلت محمد الرسول اللہ کی صلی اللہ علیہ وسلم. اسی اعتبار سے عرض کر رہا ہوں، وہ سابقہ امت مسلمہ کون سی ہے جس کے بارے میں دو جگہ الفاظ آئے قرآن میں، یا بنی اسرائیل اذکروا نعمتی التی انعمت علیکم وانی فضلتکم علی العالمین. الفاظ کی ذرا گمبھیرتا تو دیکھیے. اے بنی اسرائیل، یاد کرو میرے انعام و اکرام کو جو تم پر ہوا، میں نے تو تمہیں تمام جہان والوں پر فضیلت دی. ہمارے لیے بھی الفاظ آئے ہیں، کنتم خیر امت وکذالک جعلناکم امتا وسطا. لیکن الفاظ کو دیکھیے، جو بھی الفاظ کے تیور پہچان سکتے ہیں وہ الفاظ، انی فضلتکم علی العالمین. پھر یہ وہ امت ہے جس میں 1400 برس تک نبوت کا تار ٹوٹا ہی نہیں. 1400 قبل مسیح میں دو رسولوں سے بات شروع ہو رہی ہے، دو نبی ہیں، موسیٰ بھی ہیں، ہارون بھی ہیں، اور پھر ختم ہو رہا ہے یہ زنجیر، سنہری ختم ہوئی ہے، پھر دو نبی موجود ہیں معصر، حضرت عیسیٰ بھی ہیں، حضرت یحییٰ بھی ہیں، اور درمیان میں تار ٹوٹا ہی نہیں. کلما ہلاك نبی خلفہ نبی، یہ حضور کے الفاظ ہیں. جیسے ہی کسی نبی کا انتقال ہوتا تھا، کوئی نبی اس کا جانشین ہوتا تھا. یہ فضیلت ہے اس امت کی. اس کی تاریخ، اس وقت امت کی تاریخ 3300 برس ہو چکی ہے، یا 3400 برس. 1400 قبل مسیح میں تورات ملی تھی. بنی اسرائیل پہلے بھی تھے، حضرت یوسف علیہ السلام نبی تھے. حضرت یوسف علیہ السلام، پھر حضرت موسیٰ کے درمیان کسی نبی کا تذکرہ تو نہیں ملتا. بنی اسرائیل تو تھے، 12 قبیلے تو تھے موجود. امت کی حیثیت ہوئی ہے جب انہیں تورات عطا ہوئی. وآتینا موسی الکتاب وجعلناہ ہدی لبنی اسرائیل اللہ تتخذوا من دونی وکیلا.
वहां से उम्मत की तारीफ शुरू हुई, किताब जब दी गई, साहिब किताब उम्मत, और एक नहीं फिर कितनी और किताबें दी गई। दो तो किताबें हैं बाकायदा जिन पर हमारा ईमान है कि वो किताबें थी, जबूर और इंजील, और सहीफे कितने आए हैं। इस उम्मत की जैसे कि दो मर्तबा वो आयत आई अन्नी फद्दलतुकुम अलल आलमीन, उसी तरह दो दफा ये मजमून भी आया ज़ुरिबत अलैहिमुज़्ज़िल्लतु वल मस्कनतु वबाऊ बिग़ज़बिन मिनल्लाह, उन पर जिल्लत थोप दी गई, मस्कनत थोप दी गई, अल्लाह के गजब में गिर गए। अब कहां से कहां तक का फसल है इसको नोट कर लीजिए। वही कौम मग़ज़ूब है, वही कौम मलऊन है। मग़ज़ूब अलैहिम की तफसीर सब बयान करते हैं, इससे मुराद है यहूद, और दौलीन की तफसीर सब कहते हैं इससे मुराद नसारा। तो मग़ज़ूब अलैहिम और लुइना अल्लज़ीन कफरू अला लिसान दाऊद व ईसा इब्ने मरियम, मलऊन कौम, मग़ज़ूब कौम, वही कौम। अब कहां से कहां तक, हजार फरसंगस्त वाली बात है ना, इश्क ताबे सुबूरी हजार फरसंगस्त। इसको गैप को फिल कीजिए कि ऐसा होता क्यों है। इसके लिए अल्लाह के अजाब के कुछ कवानीन हैं जिनको जान लेना चाहिए। मेरा पूरा एक चैप्टर है उस किताब में, मैं चंद जुमलों में इस वक्त बयान कर रहा हूं। पहली बात ये दुनिया अफराद के लिए दारुल अजाब नहीं है, कौमों के लिए दारुल अजाब है। अफराद के लिए अजाब और सवाब का फैसला आखिरत में होगा। कुल्लुहुम आती है यौमल कियामत फर्दा, हर शख्स इंफरादी हैसियत में आएगा। इज्तिमाई फैसले यहां होते हैं। बड़ी प्यारी बात कही इकबाल ने, फितरत अफराद से इगमाज भी कर लेती है, नहीं करती कभी मिल्लत के गुनाहों को माफ। कौमों पर जो अजाब आते हैं वो दो तरह के हैं, एक बड़ा अजाब, अजाब अल अकबर, अजाब इस्तीसाल, नसीयम मनसिया कर देना, उनका नामो निशान मिटा देना, कालम यगलोफिया, ऐसे हो जाए जैसे थे ही नहीं। ये अजाब सिर्फ उन कौमों पर आता रहा है जिनकी तरफ किसी रसूल को मबूस किया गया और उन्होंने बहसियत मजमूई रसूल का इनकार किया, रद्द कर दिया, कुफ्र किया। कौम नूह, कौम हूद, कौम साले, कौम शुएब, कौम लूत, आले फिरौन, छह मिसालें कुरान मजीद में कम से कम 15 मरतबा आई। कहीं फरमाया कालम यगनौफिया, कहीं फरमाया कुतिया दाबिरुल कौम लजीन ज़लमु, कहीं फरमाया ला युरा इल्ला मसाकिनुहुम, और इससे कमतर दर्जे में अजाब आता है मुसलमान उम्मत पर जिनके रुतबे हैं सिवा, उनकी सिवा मुश्किल है। मुसलमान उम्मत का मतलब क्या है, वो हामिले किताब इलाही है, वो वारिस उलूम नबूवत है, वो जमीन पर अल्लाह की नुमाइंदा है, और अगर वो अपने अमल से उल्टी नुमाइंदगी शुरू कर दे तो उससे बड़ा मुजरिम कोई नहीं, बल्कि बकिया नौ इंसानी के जराइम की जिम्मेदारी भी उस पर आएगी। तुम्हारे जिम्मे था बात पहुंचाना, तुमने नहीं पहुंचाई, तुम पहुंचा देते वो ना मानते तो वो मुजरिम होते, तुमने नहीं पहुंचाया तुम मुजरिम। ये है मुसलमान उम्मत का मामला। मिसरिप्रेजेंट करना अल्लाह को अल्लाह की जमीन पर, उसकी नुमाइंदगी का दावा करते हुए बरक्स तर्ज अमल, इससे बड़ा जुर्म कोई नहीं। ये अजाब है जो बनी इसराइल पर आया, और ये अजाब है जो उम्मत मोहम्मद पर आया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। यहां फिर मैं एक हदीस का हवाला देना चाहता हूं, फिर अर्ज करना चाहता हूं कि हदीस वाकईतन ये जो हदीस है इसको तो मैंने लिखा भी है, इसे मैंने कलीद पाया है बहुत बड़े खजाने की। तिर्मिज़ी शरीफ की रिवायत है हज़रत अब्दुल्लाह इब्न अम्र इब्न अल-आस रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा से, हुज़ूर ने फरमाया लयातियन्ना अला उम्मती माता अला बनी इसराइल हज़वन नाले बिन नाल, मेरी उम्मत पर भी वो सारे हालात वारिद होकर रहेंगे जो बनी इसराइल पर हुए, बिल्कुल ऐसे जैसे एक जूती दूसरी जूती से मुशाबे होती।
फसाहत और बलागत की इंतहा है। जूती का जोड़ा रखा हुआ हो ऊपर से देखेंगे आप तो वो फर्क नजर आएगा पंजों के रुख के हिसाब से। उनके तलवे जोड़ दीजिए, बाल बराबर फर्क नहीं, ट्रायंगल्स आर कॉन्ग्रुएंट, बैन ही वही तारीख, बैन ही वही तारीख। अब इस हदीस के पस मंजर में जब मैंने तारीख का मुताला किया, हुजूर के बेसत के दौर तक बनी इसराइल पर दो उरूज के दौर आ चुके थे, दो अजाब के दौर आ चुके थे। वकदैना इला बनी इसराइल फिल किताब लतुफ्सिदुन फिल अर्द मरतैन वलतअलुन उलुवन कबीरा। सूरह बनी इसराइल के पहले रुकू का जाकर मुताला कर लीजिएगा। दो मरतबा अजाब के कोड़े उनकी पीठ पर बरसे, एक दफा पहले अशूरियों के हाथों इसराइल की ममलकत खत्म हुई, फिर कैल्डियंस के हाथों, नबूकदनज़र के हाथों जो तबाही आई है 600 कबले मसीह में, 6 लाख इंसान यरूशलम में कत्ल किया गया, 6 लाख को कैदी बनाकर ले गया, एक मुतनफिस नहीं छोड़ा यरूशलम में, और हैकल सुलेमानी मिसमार करके, हमवार करके उसकी बुनियादें तक खोद दी। फैजा जा वादो उलाहुमा बासना अलैकुम इबादल्लना उली बासिन शदीदिन फजासु खिलाल अद्दियार वकान वादम मफूला। उसके बाद फिर हजरत उज़ैर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की दावत तौबा, मुनादी तौबा की, फिर जागे, फिर होश में आए, तौबा की, गिड़गिड़ाए। साइरस के हाथों अल्लाह ने फिर निजात दिलवाई बेबीलोनिया की कैप्टिविटी से, फिर आए यरूशलम को फिर तामीर किया, फिर अपना काबा, अपना हैकल सुलेमानी बनाया, फिर एक दौर उरूज का आया, मक्काबी सल्तनत। लेकिन फिर वही, मैं तुझको बताता हूं तकदीर उमम क्या है, शमशीर सना अव्वल ताऊस और रुबाब आखिर। फिर वही ताऊस और रुबाब, वही अय्याशियां, वही बदमाशियां, वही गुलछर्रे, वही किताबुल्लाह जो है पीछे डाली हुई है। नबज़ा फरीक मिन अल्लज़ीन ऊतुल किताब किताबुल्लाह वरा ज़ुहूरिहिम। लिहाजा फिर अजाब का कोड़ा बरसा, और अब अजाब का कोड़ा जो आया पहले यूनानियों के हाथों, फिर रूमियों के हाथों। ये 4 अल्फाज नोट कर लीजिए, पहले दौर में पहले सजा हुई अशूरियों के हाथों, वो आए थे शिमाल से, फिर मशरिक से आए कैल्डियंस, कल्दानी, नबूकदनज़र, बाबुल का बादशाह, इराक का बादशाह। दूसरे दौर में पहले उन पर हुक्मरानी हुई और कोड़े बरसे यूनानियों के हाथों, फिर रूमियों के हाथों। सन 70 ईस्वी में टाइटस ने जो हमला किया है, 1,33,000, जरा अंदाजा कीजिए, नबूकदनज़र के जमाने में 12 लाख आबादी थी यरूशलम की, कितना बड़ा शहर हुआ। इस दौर में सन 70 ईस्वी में 1,33,000 यहूदी एक दिन में कत्ल किया उसने, फिर हैकल को मिसमार किया, और यहूदियों को जो वहां से निकाला है तो आज तक वो डायस्पोरा में थे, इस सदी में आकर उन्हें घर मिला है, और यरूशलम में दाखिल होने की भी उन्हें अगर कहीं इजाजत मिली है तो हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु के हाथों जब बैतुल मुकद्दस फतह हुआ उन्होंने इसे ओपन सिटी करार दिया, वरना पूरे 550 बरस तक कोई यहूदी अपने मुकद्दस शहर में दाखिल नहीं हो सका। ये तारीख तो है उस वक्त तक की जबकि हुजूर की बेइज्जत हुई है। इसमें एक बात और नोट कर लीजिए, ये कौम चूंकि हजरत मसीह अलैहिस्सलाम तायुन के साथ इनकी तरफ रसूल बनाकर भेजे गए, रसूलन इला बनी इसराइल, सूरह आल इमरान के अल्फाज है, इन्होंने रद्द कर दिया अपने तौर पर तो सूली पर चढ़ाकर दम लिया, ये दूसरी बात है, अल्लाह ने जो कुछ कुछ किया वो दूसरा मामला, अल्लाह का मामला, जिंदा आसमान पर उठाया, इन्होंने तो अपने बस पड़ते सूली पर चढ़ाया। लिहाजा उस दिन से ये अजाब इस्तीसाल, अजाब अकबर की मुस्तहिक हो चुकी है। इसको भी अपने जहन में, वो जो अजाब अकबर जिस कौम की तरफ रसूल भेजा जाए, रसूल को रद्द कर दे बहसियत मजमुई, तो अजाब इस्तीसाल अजाब अकबर आता है। वमा कुन्ना मुअज़्ज़िबीन हत्ता नबअसा रसूला, ये सूरह बनी इसराइल के दूसरे रुकू में आयत मौजूद है। लेकिन यह कि खास सबब है जिसकी वजह से इसे कंडेम्ड तो थी लेकिन इसका अभी एग्जीक्यूशन नहीं हुआ है, अभी तक नहीं हुआ।
البتہ قرآن نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کی شکل میں، میں ایک لفظ استعمال کر رہا ہوں، مرسی اپیل، مرسی اپیل کا ایک موقع دیا اس قوم کو. عسى ربكم ان يرحمكم وان عدتم عدنا وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا ان هذا القران يهدي للتي هي اقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات ان لهم اجرا كبيرا. اب بھی دامن محمدی میں آ جاؤ، قرآن پر ایمان لے آؤ، یہ ہے وہ سیدھا راستہ دکھانے والی کتاب، ہم اب بھی تم پر رحمت فرمانے کے لیے تیار ہیں. ایک مرسی اپیل کا موقع تھا، وہ بھی گوا دی انہوں نے. دے اسٹینڈ کنڈمڈ، لیکن ایگزیکیوشن ابھی نہیں ہوئی. کیوں نہیں ہوئی؟ یہ ہے تلخ ترین باب میری آج کی گفتگو کا، اس لیے کہ اس امت، موجودہ مسلمان امت کا جو افضل حصہ ہے، اس کی پٹائی اس مغزوم اور ملعون قوم کے ہاتھوں کروانی ہے. بہرحال اس کو پہلے اس امت کا بھی دور سمجھ لیجئے. چار دور اس پر بھی بین ہی وہی آ چکے ہیں جو کہ تاریخ بنی اسرائیل کے حوالے سے میں نے بیان کیے. پہلا دور عروج، عربوں کی زیر قیادت، اسی میں ہماری خلافت راشدہ بھی ہے. اس کے بعد بھی وہ خلافت راشدہ نہیں رہی، مسلمانوں کی حکومت تو رہی نا. پھر عذاب آیا، دیکھیے ایگزیکٹ کاربن کاپی، پہلے صلیبیوں کے ہاتھوں، 1099 میں یروشلم ہاتھ سے نکل گیا، لاکھوں مسلمان قتل ہوئے، میڈیٹرینین کے ساحل کے تمام شہر تہس نہس ہوئے، اور پھر 1258 میں وہ جو فتنہ چلا تھا تاتار کا، کروڑوں مسلمان قتل ہوئے. خوارزم شاہ کی مملکت، عظیم مملکت، نسیم منسیا، افغانستان پورا تہس نہس، ایران پورا تہس نہس، عراق پورا تہس نہس. فال آف بغداد 1258، آخری خلیفہ بنو عباس کا محل کے اندر سے کھینچ کر گھسیٹ کر نکالا گیا، جانور کی کھال میں لپیٹ کر اور گھوڑوں کے سمو تلے کچلوا دیا گیا. سعدی نے مرثیہ کہا، آسمارا حق بود گر خوب بارت برزمی، برزوال ملک مستعصم امیر المومنی. کاربن کاپی دکھا رہا ہوں آپ کو. وہاں اشوری پہلے آئے تھے شمال سے، یہاں صلیبی آئے پہلے یورپ سے، شمال سے. وہاں کیلڈینز آئے تھے مشرق سے، یہاں تاتاری آئے مشرق سے. وہاں لاکھوں میں قتل ہوئے، یہاں کروڑوں میں قتل ہوئے. کیوں؟ اس امت کی وسعت، ریشو پروپورشن رکھیں گے، بات وہیں پہنچ جائے گی. پھر ہمارا عروج ہوا ہے، آیا فتنہ تاتار کے افسانے سے، پاسباں مل گئے کعبے کو سنم خانے سے. وہی ہورڈز، دی ترک ہورڈز، وہی مان لیا، ترکان تیموری، ترکان صفوی، ترکان سلجوقی، ترکان عثمانی. دوسرا دور عروج، سلطنت عثمانیہ 400 برس تک خلافت بھی رہی، یہ وہ مکابی سلطنت کا پیرلل ہے. پھر وہی تاریخ نے دہرایا، پھر وہی زوال. میں تجھ کو بتاتا ہوں تقدیر امم کیا ہے، شمشیر و سنا اول، طاؤس و رباب آخر. پھر وہ وقت آیا، عجیب ہے یہ، حضور کی حدیث کو یاد کرتے جائیے، جیسے کہ ایک جوتی دوسری جوتے سے مشابہ ہوتی ہے. ان پر بھی عذاب آیا تھا، سیکنڈ جو تھا اس کا مرحلہ، وہ یورپی اقوام کے ہاتھوں آیا. ہم پر بھی آیا یورپین امپیریلزم، کلونیل پاورز. ان کے لیے پہلے گریکس آئے تھے، پھر رومنز آئے تھے. ہم پر ولندیزی آئے، برٹشرز آئے، پھر یہ کہ اطالوی بھی آئے شمالی افریقہ میں، لیکن وہی یورپین، وہیں سے آیا عذاب. اس صدی کے آغاز میں سلطنت عثمانیہ، نسیم منسیہ. وہ چار دور تو اس صدی کے آغاز میں پورے ہو گئے تھے، جو چار دور سابقہ امت مسلمہ کے حضور کے بعثت کے وقت پورے ہو گئے تھے. آگے کیا ہوا؟ اس قوم کے لیے بھی اللہ نے فرما دیا تھا، وَإِنْ عُدْتُمْ عُدْنَا، دیکھو اگر تم باز نہیں آؤ گے ہم تمہیں سزا پر سزا دیتے رہیں گے. ان کی سزا جاری رہی، ڈائسپورا جاری رہا،
یہاں تک کہ ایک میں صرف ذکر کر رہا ہوں، اس صدی میں 60 لاکھ یہودیوں کو ہٹلر نے ختم کیا. اٹس دیئر اون ورژن. کچھ لوگ کہتے نہیں ہے، ذرا کچھ ایگزیجریشن ہے، 4 ملین تھے، 40 لاکھ تھے. لیکن واقعہ یہ کہ تاریخ انسانی میں نہ کبھی پہلے ہوا ہے نہ ہوگا، جس طرح کے انیہیلیشن کیمپس اور اس کے لیے پلانٹس بنائے گئے، ایک طرف سے گیس چیمبر میں لوگ داخل ہو رہے ہیں، کپڑے وپڑے اتروا لیے گئے ہیں، ننگے جا رہے ہیں، مرتے جا رہے ہیں، اس کے بعد جیسے کہ فیکٹریوں میں پٹے چلتے ہیں، پٹوں کے اوپر لاشیں جا رہی ہیں، آگے جا کر کہیں کوئی جیسے کہ آپ چارہ کاٹتے ہیں مشین سے، کہیں کترا جا رہا ہے، پھر کہیں کیمیکل سے ٹریٹ کیا گیا ہے تاکہ اتنی لاشوں کو ڈسپوز آف کرنے کی مصیبت نہ مول لینی پڑے. کتنی قبریں کھودیں گے، کتنی جو ہے وہ تیل جلائیں تو ان کی لاشوں کو جلائیں، نہیں کچھ نہیں. آخر میں اس پلانٹ میں سے نکلتا تھا بدبودار سیاہ لکوڈ، اور وہ اپنے کھیتوں میں پہنچا دیا سراب کرنے کے لیے، وہ تو کھاد کی حیثیت سے کام آیا، ہیومن فرٹیلائزر. 60 لاکھ، ہولوکاسٹ، یہ اس صدی کی بات ہے. اب دیکھیے، مجھے جو تلخ ترین بات کہنی ہے وہ یہ ہے، اس کا جو ہے کاربن کاپی ابھی وہ امت مسلمہ پر آنے والی ہے. حضور کی حدیث جھوٹی نہیں ہو سکتی، لَيَاتِيَنَّ عَلَىٰ أُمَّتِي مَا تَعَلَىٰ بَنِي إِسْرَائِيلَ حَزْبَ النَّعْلِ بِالنَّعْلِ. اگر نبوکدنضر کا یہاں پر آپ کو مل گیا، اشوریوں کی کاپی مل گئی، یورپینز کی کاپی مل گئی، تو اس کی بھی ہونی ہے. اور یہی ہے در حقیقت، پہلے تو یہ سمجھ لیے کیوں ہونی ہے. اللہ نے ہمیں ویسٹرن امپیریلزم سے جو نجات دی، یہ ہمارا ایک بہت بڑا امتحان تھا. ہم کہہ سکتے تھے ہم تو انگریزوں کے غلام ہیں، ہم تو فرانسیسیوں کے غلام ہیں، جب تک غلام تھے. غلامی ختم ہو گئی، ایک ملک بھی پوری دنیا میں ایسا نہیں کہ جس نے وہی نظام دوبارہ قائم کر دیا ہو جو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی امانت اور وراثت کی حیثیت سے ہمارے پاس ہے. اس امتحان میں فیلئر کا نتیجہ تو نکلنا، اللہ کو ہم دوش نہیں دے سکتے، معاذ اللہ. اور اس امت میں چونکہ افضل حصہ ہے امیین، بنی اسماعیل، حضور کی اصل بعثت انہی کے لیے تھی، انہی میں سے آپ تھے. بعثت خصوصی الی اہل العرب، بعثت عمومی الی جمیع الناس، کافت للناس بشیرا و نذیرا. لہذا اس عذاب کا بھی بڑا حصہ ان پر آنا ہے. کتاب الملاحم، کتاب الفتن، خروج دجال سامنے کی بات ہے. گریٹر اسرائیل انہوں نے قائم کرنا ہے، سینوں پر لکھا ہوا ہے، ان کے نقشہ موجود ہے. ان کا پورا شمالی جو ہے حصہ، تقریباً آدھا جزیرہ نمایاں عرب کا، وہ ان کا کلیم ہے، مدینہ سمیت. مصر کا پورا فرٹائل علاقہ جو ہے جوشن کا علاقہ، جس میں کبھی یہودی بنی اسرائیل آباد کیے تھے حضرت یوسف نے لا کر علیہ الصلوۃ والسلام، وہ ان کا کلیم ہے. عراق میں کیپٹیویٹی میں رہے ہیں، وہ ان کا کلیم ہے. شام تو خیر ان کا ہے ہی، ارض موعود ہے ان کی. ترکی کا مشرقی حصہ ان کا ہے، یہ وہ ان کا کلیم ہے. اور کون ہے جو ریزسٹ کر لے گا؟ عالم عرب میں کسی میں یہ دم ہے؟ ذرا کچھ ایٹمی دانت نکلنے کا اندیشہ ہو گیا تھا عراق کا، ابھی نکلے بھی نہیں تھے، کچھ اندیشہ ہو گیا تھا. ایک دفعہ اس کے، آپ کو معلوم ہے، ریئیکٹرز کو ناک آؤٹ کر گیا تھا اسرائیل، سعودی عرب کے اوپر سے ہو کر گئے تھے اس کے جہاز، ریفیولنگ اس کی سعودی ٹیریٹری پر ہوئی تھی، وہ جا کے ختم کرایا تھا. اور اب جو تہس نہس کیا گیا ہے وہ تو اگلا پچھلا کھایا پیا سب اگل والی ہے. اور وہ شوارز کرافٹ نے صاف کہہ دیا، نکل جاتی ہے جس کے منہ سے سچی بات مستی میں، فقیہ مسلحت میں سے وہ رندے بادہ خار. اچھا، کوئی ڈپلومیٹ، کوئی سیاست دان تو نہیں کہے گا، وہ فوجی تھا، اس نے کہہ دیا ہم نے یہ جنگ لڑی ہی اسرائیل کی حفاظت کے لیے، باقی اور کہتے پھرو، اڑوسن پڑوسن کہے جاؤ رے. اصل بات تو وہ ہے جو اس کے منہ سے نکل گئی کہ ہم نے جنگ لڑی اسرائیل کی حفاظت کے لیے. تو اب جو آثار ہے سامنے ہیں، اگرچہ یہ سب کچھ ہو کر الملحمۃ العظمیٰ کے بارے میں حدیث میں الفاظ ایسے بھی آتے ہیں،
इतने इंसान कत्ल होंगे, इतने इंसान कत्ल होंगे कि एक परिंदा उड़ता चला जाएगा, उड़ता चला जाएगा, उसे सिवाय लाशों के कुछ नजर नहीं आएगा, यहां तक कि थक हार कर जब गिरेगा तो लाशों पर गिरेगा। आर्मगेडन, अल-मलहमतुल उज़्मा, खुरूज दज्जाल, और दज्जाल को भी समझ लीजिए, दज्जाल से मुराद क्या है? एक दज्जाली फितना है, उसका मफहूम कुछ और है। उस फितने में तो हम सब हैं, इस वक्त मुब्तला हैं, दुनिया की मोहब्बत और ज़खारिफ़ दुनिया, यहां की चमक दमक के असीर अगर हो गए हैं, इस उरूस हजार दामाद के अगर हम उसकी जुल्फों के असीर हैं, तो सब फितना दज्जाली में मुब्तला है। एक है अल मसीहुद दज्जाल, अल मसीहुद दज्जाल, ये दर हकीकत एक यहूदी होगा जो ये दावा करेगा मैं मसीह हूं, इसलिए कि यहूद के यहां हजरत मसीह के बारे में पेशनगोइयां थी, एक निजात दहिंदा आएगा तुम्हारा, तमाम नबी बताते आ रहे हैं, निजात दहिंदा हजरत मसीह ईसा इब्ने मरियम आ गए, यहूद ने उनको इनकार कर दिया, तुम तो वलदुज़ ज़िना हो, तुम तो जादूगर हो, माज़ अल्लाह, नकले कुफर कुफर ना बाशत, तुम मुर्तद हो, तुम वाजिबुल कत्ल हो, सूली पर चढ़ा दिया, अपने बस पड़ते। तो उनके पास वो जगह तो अभी खाली है ना, सिचुएशन इज वेकेंट, अभी वो मुंतजिर है अपने मसीहा के, वो मसीहा कहते हैं उसको, इसलिए कि मसीह के नाम से पेशन गोई थी, असल मसीह आए आसमान पर उठा लिए गए, लेकिन उनके यहां तो अभी पोजिशन खाली है ना, अब कोई उठेगा जो ग्रेटर इसराइल कायम करने का आज़्म मुसम्मम लेकर खड़े हो जाएगा, वो कोई शैमोन पेरिस भी हो सकता है, कोई और हो सकता है, कोई भी इनमें से, वो कहेगा कि अब मैं कायम करूंगा कम वट में, चाहे अमरीका भी उसकी मुखालफत करे, हमें करना है। उसके बाद कौन है रुकावट बनने वाला? क्या सऊदी अरब में दम है? क्या शाह हुसैन में दम है? क्या सद्दाम हुसैन में ताकत है? वो तो बाकी अमरीका ने इसलिए रखा हुआ है कि अगर उसे हटा दिया गया तो फिर ईरान के आगे बढ़ने को रोकने वाली ताकत कोई नहीं उस इलाके में, वरना उसकी कोई हैसियत है जब चाहे खत्म कर दे? कौन बनेगा रुकावट? वो आना है, सारी खबरें मौजूद हैं। हाँ, उसके बाद वो भी होगा कि खून इसराइल आ जाता है आखिर जोश में, तोड़ देता है कोई मूसा तलिस्म सामरी, तो खून इसराइल नहीं अब आना है, खून इस्माइल को जोश में आना है। हजरत इस्माइल की नस्ल से हुजूर थे, और हुजूर ही की इतनत में से कोई शख्सियत उठेगी, कायद कह रहा हूं मैं, और जहूर का लफ्ज इस्तेमाल नहीं करना चाहता, जहूर महदी, इसलिए कि इसमें शक पैदा हो जाता है, वो छुपे हुए इमाम, इमाम इन दी हाइडिंग, ये अहले तशय्यो का तसव्वुर है, हमारा नहीं है कि वो जो गायब इमाम है वो जाहिर हो जाएंगे, तो लफ्ज जहूर यहां से इस्तेमाल करने से बचना चाहता हूं। एक कायद उभरेगा आलम अरब में, फिर वो मुसलमानों को जैसे होगा जमीयत को, आखिर होता है खून इस्माइल आ जाता है आखिर जोश में, तोड़ देता है कोई मूसा तलिस्म सामरी, उनके ज़ेर क़यादत फिर मुसलमान सालेहीन वो जंग करेंगे, आसमान से भी मदद आएगी, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम का नुज़ूल होगा, असल ईसा आएंगे उस जाली ईसा को कत्ल करने के लिए, जाली मसीह को कत्ल करने के लिए। सरी खबर है मकाम लुद पर हजरत ईसा, मसीह ईसा इबन मरियम, वो उस अल मसीहुद दज्जाल को कत्ल करेंगे, और लुद वो है मकाम उनका, लिड्डा उनका सबसे बड़ा एयरबेस लिड्डा है इसराइल का, ये सब भी होगा आखिर। फिर हजरत ईसा अलैहिस्सलाम सलीब तोड़ देंगे, प्यारे अल्फाज है हदीस में, यानी सलीब का अकीदा खत्म कर देंगे कि मैं तो, मुझे तो किसी ने सलीब नहीं चढ़ाया, मुझे तो अल्लाह ले गया था, अल्लाह ने दोबारा उतार दिया, तुम्हारा यह अकीदा ही गलत है। यक्सुरु सलीब व यक्तुलुल खिंजीर, यानी ये जो तुमने खिंजीर को हलाल कर लिया खा रहे हो, फिर उसकी हुरमत भी हो जाएगी, शरीयत मूसवी शरीयत मुहम्मदी ये मिलकर पूरी दुनिया पर इस्लाम का गलबा होगा। लेकिन उससे पहले ये सजा उम्मत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और बिलखसूस उसके इस आला हिस्से को, इसलिए कि जिनके रुतबे हैं सिवा उनकी सिवा मुश्किल है, उनका दर्जा बुलंद है, हुजूर उनमें से थे, इससे बड़ा दर्जा क्या होगा, ये रुतबा बुलंद मिला जिसको मिल गया, हर मुद्दई के वास्ते दारो रसन कहां। फिर यह कि उनकी जबान में अल्लाह की किताब मौजूद है मादरी जबान में, हम कुरान को समझना चाहें तो चटाई तोड़ तालीम हासिल करें तो कुरान को समझे, उनकी मादरी जबान में, लिहाजा उनकी फजीलत मुसल्लम, और फजीलत की बिना पर सजा भी ज्यादा।
ये तो सब कुछ होना है, अलबत्ता आखिरी बात अब है। गैर अरब मुसलमानों में नोट कर लीजिए, ये तफसील से मेरी किताब में मजामीन मौजूद हैं, लीजिए पढ़िए समझिए आगे फैलाइए, खुदा के लिए इन हकायक का शऊर और इदराक होना चाहिए, जहन में नक्शे बन जाने चाहिए। गैर अरब मुसलमान, ये नोट कर लीजिए, दुनिया में इस वक्त मुसलमान 130 करोड़, 1 अरब 30 करोड़, ये है अलल अकल, वरना 2.25 अरब की भी बात लोगों की असेसमेंट है, लेकिन 120-130 में तो कोई शक ही नहीं। उनमें अरब है मैक्सिमम 20 करोड़ या 25 करोड़, 1 अरब नॉन अरब है। इनमें से 40 करोड़ इस साउथ एशिया में बर्रे अजीम पाक व हिंद में रहते हैं, जिनमें से 10 करोड़ हम है मुसलमान आने पाकिस्तान, 10-11 करोड़ इससे कुछ जायद होंगे या इतने ही होंगे बांग्लादेश में, और भारत में कम से कम 18 करोड़ मुसलमान, इतनी बड़ी ताकत है। कल्चरल भी दो ही मरकज इस आलम इस्लाम में कायम हुए थे, अरबों के लिए कल्चरल मरकज मिस्र और अजमी मुसलमानों का बर्रे सगीर, बर्रे अजीम कहना चाहिए। 400 साल से सारे मुजद्दीन यहां, 1000 बरस तक सारे मुजद्दीन आलम अरब में, 400 बरस से यहां। यह मैं तफसील से लिख चुका हूं दूसरी किताब में, इस्तेहकाम पाकिस्तान नामी किताब में। यहां तहरीक चली, उसका खुलासा जो है वो अब पाकिस्तान में है। पाकिस्तान के बारे में मेरी कैफियत यह है कि गो मगो में हूं मैं। एक एतबार से अरबों के बाद पूरी मुस्लिम उम्मत में सबसे बड़े मुजरिम हम हैं, उनके बाद फजल भी तो सबसे बढ़कर हम पर हुआ, मुजद्दिद अल-फिसानी, शाह वलीउल्लाह, शेख अब्दुल हक मुहद्दिस देहलवी, सैयद अहमद बरेलवी, उनकी तहरीक, अल्लामा इकबाल, शेख उल हिंद, मौलाना मौदूदी, मौलाना इलियास, इनके पाए की कोई शख्सियत आलम इस्लाम ने पैदा नहीं की इस पूरे 400 बरस के अंदर। फिर एक ही मुल्क है कि जो इस दौर में सिर्फ इस्लाम के नाम पर बना, वो पाकिस्तान है। पाकिस्तान का मतलब क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह, जिसका कयाम मौजजा है। चंद महीने पहले गांधी कह रहा था कि पाकिस्तान सिर्फ मेरी लाश पर बन सकता है, फिर वही गांधी है जिसे तस्लीम करना पड़ा पाकिस्तान को। बहरहाल ये सारी चीजें वो है जो मैं लिख चुका हूं। यहां के बारे में मैं कुछ नहीं कह सकता, अंग्रेजी मुहावरा है होप फॉर द बेस्ट एंड बी प्रिपेयर्ड फॉर द वर्स्ट। एक बात मैं यकीन से जानता हूं, खिलाफत का असल इहया यहां से शुरू होगा। ये खित्ते अर्जी जो हम पाकिस्तान के नाम से जानते हैं, मुल्हिक सरजमीन जो हुजूर के जमाने में खुरासान कहलाती थी, आज अफगानिस्तान है, ये तो मैं यकीन के साथ जानता हूं। उसकी जो हदीस में खबरें हैं वो भी मैं अभी आपको सुना दूंगा, लेकिन अभी मैंने उसका जो तारीखी पस मंजर है, 400 बरस के मुजद्दीन, इस्लाम के नाम पर वजूद में आने वाला वाहिद मुल्क पूरी दुनिया में, वाहिद मुल्क जिसमें करारदाद मकासिद पास हुई है, और एक 10 करोड़ अवाम की नुमाइंदा असेंबली ने कहा है हम हाकमियत से दस्तबरदार होते हैं, अल्लाह की खिदमत में हम हाकमियत के मुद्दई नहीं है, हाकिम अल्लाह है, हमारे पास जो भी इख्तियारात हैं वो एक अमानत है, इट्स अ सेक्रेट ट्रस्ट, और ये उन्हीं हुदूद के अंदर अंदर इस्तेमाल होंगे जो असल हाकिम ने मुकर्रर कर दिए, और कहीं दुनिया में नहीं। ज्यादा से ज्यादा लिखा होता है इस रियासत का ऑफिशियल मजहब फला होगा, इस्लाम होगा, क्रिश्चियनिटी होगा, ये बड़े महदूद अल्फाज हैं, कहां करारदाद मकासिद। इस एतबार से मैं कह रहा हूं होगा तो यहां से, लेकिन इन वन ऑफ द थ्री फॉर्म्स। होप फॉर द बेस्ट तो ये है, अल्लाह हमें तौफीक दे दे बगैर किसी मजीद अजाब और सजा के, किसी और कोड़े के, हम ताइब हो जाएं और इतनी मोतदबे तादाद में ताइब हो जाएं कि जमा होकर यहां पर इनकलाब बर्पा कर दें और इस्लामी निजाम कायम कर दें, निजाम खिलाफत कायम कर दें। दो चार की तौबा नहीं, इतनी हो जरूर, इतने लोग ताइब हो जाएं कि मिलजुल कर बुनियाद मरसूस बनकर और अल्लाह के दीन को यहां पर कायम करके निजाम खिलाफत बर्पा कर दें, खिलाफत अला मिनहाज नबुव्वा।
इसके लिए दुआ की जा सकती है, इसके लिए हर शख्स कमर हिम्मत कर सकता है। अफराद ही से होगा ना, अफराद से, अफराद के हाथों में है अक्वाम की तकदीर, हर फर्द है मिल्लत के मुकद्दर का सितारा। इससे कम तर यह तो है होप फॉर द बेस्ट। इसकी एक ही मिसाल तारीख में पहले है, हम जिस अजाब के मुस्तहिक हो चुके हैं, नोट कर लीजिए, अल्लाह ने पहले हमें 25 बरस की मोहलत दी, कमरी 25 हो चुके थे जबकि 24 बरस हुए थे अंग्रेजी हिसाब से, जबकि हमारे अजाब का कोड़ा पड़ा हमारी पीठ पर, पाकिस्तान दो लख्त हुआ, बदतरीन शिकस्त, 93,000 पाकिस्तानी उस हिंदू की कैद में गए जिस पर 800 बरस तक, कहीं 1000 बरस तक, कहीं 600 बरस तक हुकूमत की थी। और अब फिर मजीद 25 बरस होने को आ रहे हैं, 2.5 बरस रह गए कुल, बल्कि शायद 2.25 बरस कमरी हिसाब से। 27वीं शब जो रमजान की अब आ रही है, 48 बरस पाकिस्तान के वजूद को हो जाएंगे इस्लामी कैलेंडर के हिसाब से। तो 3 महीने ये, 2 साल और 2.25 बरस है, अगला 25 बरस का जो है मोहलत का मामला खत्म होगा। कोई अजब नहीं कि फिर अजाब का कोई बहुत बड़ा कोड़ा हमारी पीठ पर पड़े। अलबत्ता चूंकि एक मिसाल है तारीख में, इल्ला कौम यूनुस, कभी ऐसा नहीं हुआ कि किसी कौम पर अजाब के आसार शुरू हो जाए और फिर अजाब चल जाए, सिवाय यूनुस की कौम के। अगर अल्लाह ताला ने कौम यूनुस को इज्तिमाई तौबा की तौफीक दी और कबूल फरमा ली, अल्लाह करे कि हमें भी उसकी तौफीक अर्जानी हो जाए। दिस इज होप फॉर द बेस्ट। इससे कमतर दर्जे में क्या है, कोई कोड़ा हमारी पीठ पर पड़े, और बड़ा मुबारक होगा कोड़ा अगर होश में आ जाए। فَلَنُذِيقَنَّهُمْ مِنَ الْعَذَابِ الْأَدْنَى دُونَ الْعَذَابِ الْأَكْبَرِ لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ, हमें उस आखिरी बड़े अजाब से पहले छोटे अजाब का मजा चखाएंगे, शायद कि ये लौट आए, रुजू करें, जाग जाए, होश में आ जाए। वो कोड़ा हम पर पड़ा था, हमने महसूस नहीं किया था उसको, वो 1000 मील दूर था। कितने लोग कटे, कितने मरे, कितनों की किस्मतें लुटी, कितने घर उजड़े, कितनी कोठियां बनाने वाले, वहां पर भी तो बड़े बड़े गुलबर्ग बने थे और बड़े बड़े बाथ आईलैंड बने थे, बड़ी कोठियां बनी थी, जिनमें से 2.5-3 लाख तो अभी तक वहां पड़ा है। एक एक कमरे में 10x10 के कमरे में 10-10, 15-15 इंसान रह रहे, वो भी इंसान थे, उम्मत मोहम्मद में थे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और है अब भी। लेकिन यह कि हमने महसूस नहीं किया उस कोड़े को, हमें अल्लाह ने फ्रेश लीज दी थी, ये फ्रेश लीज ऑफ एग्जिस्टेंस है। वरना अगर वो जो फरमाया हुजूर ने कि तमाम इंसानों के दिल अल्लाह की दो उंगलियों के माबेन है, युसर्रिहु कैफ यशा, अगर निक्सन के दिल को अल्लाह न मोड़ देता और उसका हॉट लाइन के ऊपर कोसिजिन को अल्टीमेटम ना होता और कोसिजिन का हुक्म ना होता इंदिरा गांधी को, तो ये यूनिलैटरल सीजफायर कहां हो जाता। उनका तो मोराल आसमान पर था, हमारा पाताल में था, वो अपनी पूरी कुव्वत के साथ यकसू होकर हमला आवर होते, हमारी एयरफोर्स नॉक्ड आउट थी, हरकत नहीं कर सकता था हमारा जहाज, अवाक्स किस्म के जो है वो दे दिए थे रूस ने भारत को, जो उनके हेलीकॉप्टर थे, चिड़िया उड़ती थी तो उन्हें मालूम होता था, हमारी नेवी को आकर किमाड़ी में मार गए थे, और हमारी जो लैंड डिफेंसेस हैं टूट चुके थे सिवाय एक ये सुलेमान की हेडवर्क्स के, शकरगढ़ का हमारा मास टूट चुका था, राजस्थान का टूट चुका था क्या हम, मैक्सिमम 6 दिन की मार था ये वेस्ट पाकिस्तान भारत के लिए उस वक्त। अल्लाह ने हमें फ्रेश लीज ऑफ एग्जिस्टेंस दिया है, काश के हमें उसकी कदर हो, लेकिन हुई नहीं है। तो यह भी दरमियानी दर्जे की बात है, कोई कोड़ा हमारी पीठ पर पड़े फिर हम जाग जाएं, होश में आ जाएं, तौबा कर लें, रुजू करें। आखिरी बात यह है, बड़े भारी दिल के साथ कह रहा हूं, लेकिन मैं अपने साथ और आपके साथ दयानत का हक अदा नहीं करूंगा अगर वो बात ना कह दूं। इसका भी इम्कान है कि हिंदू, भारत का हिंदू मिलिटेंट रिवाइवलिज्म जिस शद्दोमत से वहां हो रहा है, अयोध्या की मस्जिद को गिराने के लिए 3 लाख कारकुन पहुंचा है। उनके डिसिप्लिन का तसव्वुर कीजिए कि हिंदुस्तान के कोने कोने से लोग पहुंचे हैं,
कहीं किसी मुसलमान का बाल भी बीका नहीं हुआ। ये डिसिप्लिन है, वरना जाते हुए जोश में मॉब्स हैं, किसी को मार दिया, किसी को कुछ और कर दिया, कुछ नहीं, बिल्कुल नहीं, एब्सोल्यूटली पीसफुल डिसिप्लिन। एक ही मकसद था, मस्जिद गिराना है, गिराई और वापस आ गए। फसादात तो बाद में हुए जब मुसलमान खड़े हुए प्रोटेस्ट में, उस वक्त तक कोई फसाद नहीं, किसी मुसलमान की नकसीर तक नहीं फूटी। डिसिप्लिन का ये आलम है। मैं तो साल हर साल से बता रहा हूं, मैंने कम से कम 5-6 साल हो गए जब किताब पढ़ी थी, ब्रदरहुड इन सैफरन, आरएसएस के बारे में, शिकागो में छपी थी ये किताब 10 साल पहले, और उन्होंने उस वक्त लिखा था ऑथर्स ने कि 2.5 मिलियन 25 लाख इनका ट्रेंड कार्डर मौजूद है। उन सबका मकसद है हिंदुस्तान से इस्लाम और मुसलमान का खात्मा। और हाल ही में देवरस जो उनका तीसरा गुरु है, उनके यहां हर 5 साल बाद इंतखाब नहीं होता, गुरु लाइफ लॉन्ग गुरु, और एक गुरु नेक्स्ट गुरु को खुद मुंतखब करता है, नॉमिनेट करता है, अपने पास रखता है, ट्रेन करता है, उसकी मौत के बाद वो टेक ओवर करता है। 70 बरस में ये तीसरा गुरु है देवरस, और उसने सर्कुलर भेजा है तमाम हिंदू समाजी इल्मी और गैर सियासी तमाम तंजीमों को, अब वक्त आ गया है कि हम हिंदुस्तान की पवित्र जमीन को मुसलमानों की निजासत से पाक कर दें। और मैं आपको यकीन दिलाता हूं कि अगर कुछ रद्द अमल होगा तो शायद पाकिस्तान और बांग्लादेश में हो जाए, जिनकी हमें चन्ना परवाह करने की जरूरत नहीं, बाकी पूरे आलम इस्लाम में कहीं कोई रद्द अमल नहीं होगा। He says I guarantee it। और गारंटी क्यों कर रहा है? अयोध्या मस्जिद पर कोई रद्द अमल हुआ कहीं? किसी मुल्क ने यह तक नहीं कहा कि मस्जिद दोबारा बना दो वरना हम तुम्हारे साथ तिजारती ताल्लुकात मुनक़ते कर लेंगे। सफारती तो और बहुत दूर की बात है, जंग का अल्टीमेटम तो बहुत दूर की बात है, तिजारती ताल्लुक मुनक़ते करने की भी किसी ने धमकी नहीं दी। वरना सऊदी अरब और इमारात जो है, अगर सिर्फ इसकी धमकी दे देते होश ठिकाने आ जाते। बहरहाल तीसरी और आखिरी बदतरीन शक्ल यह है कि हिंदू रिवाइवल वहां जिस शद्दोमत से हो रहा है, और हमारा जो हाल है मुंतशिर बटे हुए, अभी इलेक्शन में जो कुछ हुआ है, जो दीनी जमातों का मजहबी जमातों का हशर हुआ है, हमारे तो हाल जो है वो सबके सामने है। कोई पता नहीं कि हया फितना तातार के अफसाने से हिस्ट्री माइट रिपीट इटसेल्फ, हमारा तहस नहस करके, लेकिन फिर अल्लाह ताला उनको तौफीक दे दे इस्लाम की। होना है यहीं से, हर हाल में यहीं से होना, इसका मैं यकीन रखता हूं। सिर्फ एक बात का जवाब नहीं दे सकता कब होना है, और ये मैं क्या जवाब दूंगा, कुरान में हुजूर से 2 दफा कहलवाया गया इन अदरी अकरीब उन बईद उम्मा तुअदून, मैं नहीं जानता जिस बात की तुम्हें खबर दी जा रही है, जो वादा तुमसे किया जा रहा है वो करीब है या दूर है। वइन अदरी अकरीब उम्मा तुअदून अम यजअलु लहु रब्बी अमदा, सूरह जिन में फरमाया मैं नहीं जानता कि जिस चीज की खबर दी जा रही है, वादा किया जा रहा है, वो करीब आ चुकी है या अभी तुम्हारा रब उसके अंदर कोई ताखीर करेगा। कब को तो मैं नहीं जानता, ये जानता हूं कि होगा यहीं से। 2 हदीसें सुनाकर बात खत्म कर रहा हूं। जिस वक्त वो असल भट्टी दहकेगी आलम अरब में, खुरूज दज्जाल के बाद फिर हजरत मसीह और हजरत मेहदी कायद मुसलमानों के उभरेंगे, मदद के लिए फौजें जाएंगी मशरिक से। ये 2 हदीसें हैं। एक हदीस जो है वो हजरत अब्दुल्लाह इब्न हारिस से है रजी अल्लाह तआला अन्हु, और इब्न माजा में रिवायत है, यखरुजून नासुम मिनल मशरिक युअत्तिउन लिल महदी यानी सुल्तानेही, मशरिक से फौजें निकलेंगी आएंगी जो महदी की हुकूमत कायम करने के लिए मंजिल पर मंजिल मारती हुई चली आएंगी। मालूम है मशरिक के किसी इलाके में वो निजाम खिलाफत पहले कायम हो चुका होगा। दूसरी हदीस तिर्मिजी में है हजरत अबू हुरैरा से रजी अल्लाह तआला अन्हु, यखरुज मिन खुरासान रायात सूद ला यरुद्दुहा शैयुन हत्ता तुन सबब एलिया, खुरासान के इलाके से स्याह आलम चलेंगे
उन्हें कोई लौटा नहीं सकेगा जब तक कि वो एलिया में जाकर नसब ना हो जाए। एलिया हुजूर के जमाने में यरूशलम का नाम था। टाइटस ने जब बिस्मार किया है यरूशलम को सन 70 में, वो काफी अरसे तक तो पड़ा रहा, कोई आबादी नहीं, वीरान। फिर हेड्रियान ने दोबारा तामीर किया था, एक और रोमन एम्परर है, उसने शहर को बनाया, हैकल नहीं बनाया, शहर बनाया, उस शहर का नाम रखा एलिया। हुजूर के जमाने में एलिया नाम था यरूशलम का, और खुरासान नाम था इस इलाके का जिसका कुछ हिस्सा इस वक्त पाकिस्तान में है और ज्यादातर हिस्सा अफगानिस्तान में है। ये इलाके जो हैं, यहीं से उसका निजाम का आगाज होगा, या हमारे हाथों, या तो ऐसे ही बराह रास्त अल्लाह ताला तौफीक दे दे तौबा की, या कोई और सजा का कोड़ा खाकर हम होश में आ जाए, तब भी गनीमत है, वरना यह कि शायद हम तहस नहस कर दिए जाएं। इसलिए कि वाकईतन इस वक्त अरबों के बाद सबसे बड़ी मुजरिम कौम रूए अर्जी पर मुसलमानों ने पाकिस्तान है, कि इस्लाम के नाम पर एक मुल्क बनाया। पाकिस्तान का मतलब क्या? ला इलाहा इल्लल्लाह। और निस सदी होने को आ रही है, वो ला इलाहा है इल्लल्लाह नहीं है। और अब जिधर हम जा रहे हैं, वो जो कुछ भी ऊपर का मुलम्मा था ज़ियाउल हक़ साहब का, किसी और का, अब तो इरादे उस सबको साफ कर देने के। हालात जो है बिल्कुल नंगे सेक्युलरिज्म की तरफ जो है हमारी मुल्क की गाड़ी जा रही है। इस मुल्क का हाल यह है कि आइडेंटिटी कार्ड पे मजहब का खाना इंदिराज नहीं हो सकता, इसलिए कि यह ईसाइयों को पसंद नहीं है, एक अकल कलील अकलियत। पोप साहब भी बोल पड़े, कहां कहां से आवाजें आ गई। असल मामला था कादियानियों का, लेकिन आगे आकर दीवार बनकर खड़े हो गए ईसाई, और यह मुल्क है जो इस्लाम के नाम पर लिया गया। तो जुर्म अजीम का हम इर्तिकाब कर चुके हैं। इस सियाह से कभी हमने किनारा ना किया, लेकिन तेरी रहमत ने गवारा ना किया वाली बात है। अल्लाह ताला हमें तौफीक दे दे, जो सबसे बेहतर शक्ल है, वरना यह कि वो हशर भी होगा लेकिन इसी इलाके से अल्लाह फिर तौफीक देगा और तारीख अपने आप को दोहरा देगी। वही है आया फितना तातार के अफसाने से, पासबा मिल गए काबे को सनम खाने से। अल्लाह की कुदरत से बाइद नहीं, वो हिंदुओं को इस्लाम की तौफीक दे दे, तातारी वैशियों को दे दी थी तो इनको क्यों नहीं दे देगा। ये है इस वक्त के हालात, जो भी आने वाले हैं उस खिलाफत के क्याम से पहले। लेकिन खिलाफत का आगाज इसी खित्ते अर्जी से होगा इंशाअल्लाह, और यह कि फिर पूरे आलम में वो वसत पजीर होगी। ये वो खबर है जो दी हुई है मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। अकूल कौली हाजा वस्तगफिरुल्लाह ली वलकुम वलिसाइरिल मुस्लिमीन वल मुस्लिमात।